agency. We have got students, parents, teachers. We have got participants from the registration list. I could see we have got participants from all across India. So a warm welcome to everyone on this session. And this is basically a community awareness session. We are doing this session, you know, because there are lots of misinformation, miscommunication, lots of queries that the parents have. Parents at times feel frustrated, you know, helpless. And there's a lot of problems, you know, with having teenagers at home, lot of issues which we see as parents. And so this particular Teen Talk series is started by Mission Pink Health of Indian Medical Association, Maharashtra State, the MPH wing of IMA Maharashtra State, which, you know, talks about adolescent health and the issues concerning adolescent health. So every fortnightly, we try to invite speakers who are masters in their own domain, in their own topic, and we talk about different issues concerning adolescent health. So today's topic is all about the addictions in children. As we know, drug addiction is a social evil. Millions of young children, adolescents who are the future citizens of India are victims, and each day they continue to fall victim to various forms of addiction. Teenagers go through lots of changes as they grow. They develop a lot of risk-taking behavior. They have desire to experiment, attraction to things which are prohibited. Aap na bolenge to unko karna hai. You know, there's a lot of defined behavior. It's during such transformation, they develop addictions, whether there may be excessive use of, you know, substances like alcohol or anything related to tobacco or marijuana or weed or anything. Or it may be an out-of-control attachment to internet, porn, etc. It may have a tremendously negative impact on their life. And these addicted individuals start developing problems with their social skills, their psychological issues. They may develop suicidal criminal tendencies, loss of control, behavioral changes, and many, many more. So to discuss, you know, multiple aspects related to addictions seen in children. And we see now since, you know, in Bollywood, through Bollywood rather, this issue of addictions and the drug use has come up a lot in forefront. We have been seeing since last few days, lot of things which are going on. Since the matter is sub judice, we are not going to be taking names or talking about it. But a lot of things have come in forefront where we see that the use of drugs in children and the addictions in children are definitely something which we as parents, you know, feel very worried about, and we would like to know more about it. So for this, now I introduce our today's speaker. I'll just share the screen here. Yes, is my screen visible to all? Sir, is the screen visible? Yes. So we have a renowned speaker today, Dr. Harish Shetty. He's a renowned psychiatrist and mental health expert. He's visiting consultant psychiatrist L.H. Hiranandani Hospital, Mumbai. He has immense experience in school mental health. He has conducted multiple workshops for students, teachers, heads of educational institutes. His petition in Bombay High Court in 2015 on learning disabilities has facilitated the starting of LD detection center in every district in Maharashtra. He's founder of Maitri, an organization which works with families affected by mental illness. He's appointed member of NTA, Regional National Testing Agency by Union Cabinet on behalf of Human Resource Development Ministry. So sir, as always, we are extremely happy and it's a pleasure to welcome you here on this forum, sir. Before we begin the question answer sessions, to all those who have joined here, basically the initial setting for everyone is on mute so that there is no disturbance during the session. You can either type your questions in the chat box or towards the end, we'll invite you to raise your hands and you may ask your own questions. We'll ask you to unmute yourself. So either which ways, we'll be taking questions toward the end of the session, and we'll be happy to hear from everyone if anyone has got anything to share or ask questions. So with this, sir, we begin today's session. Sir, thoda sa, we'll be taking this session basically in Hindi and English combined. Anybody's got any problem with the language can just type it in the chat box and we'll try to make changes there. So sir, addictions ke baare mein thoda kuch batayenge. Ye addictions kya hote hain? Ye vyasan kya hote hain, sir? Dekhe, aisi baat hai ki is prithvi par kuch log apne mood ko behlane ke liye
अपने मूड को वर्टिकल टेक ऑफ जेट रॉकेट से अच्छा करने के लिए, अति आनंद और अति खुशी पाने के लिए लोग जब से पृथ्वी जीवित है तब से कुछ ना कुछ कर रहे हैं। कोई पत्ते खा रहे थे, कोई और कुछ कर रहे थे, और हिंदुस्तान में बहुत तरह की अल्कोहल भी मिलती थी एक जमाने में जो प्लांट से बनती थी। ब्रिटिशों ने लाकर उस पर बंदी लाए और उसके बाद उन्होंने अपना IMFL इंडियन मेड फॉरेन लिकर इंट्रोड्यूस किया। अब ऐसे पदार्थ आवश्यक है क्या नहीं, देखिए इस पर बहुत बहस हो सकता है, मैं बहस नहीं करूंगा, पर अपना रोल यह रहेगा कि जितना हो सके अपने बच्चों को संभाले। अभी बच्चे मुझे कहते हैं कि मेरे सामने आके बैठते हैं और कहते हैं देखो डॉक्टर शेट्टी आपने कभी वीड लिया है क्या? मैं कहता हूं नहीं, लेके तो देखो आपको पता होगा क्या होगा, उसके बाद आप मेरी इलाज बंद करेंगे। मैं सुनता हूं उनका, वो लिंक्स भेजते हैं मुझे, सभी देखता हूं और सुनते सुनते मैं उनको एक प्रश्न पूछता हूं। देखो हमारे यहाँ क्या ना 4000 साल से है मानता हूं, पर तब की इकोनॉमी क्या थी? तब की इकोनॉमी एग्रेरियन इकोनॉमी थी, हम हल चलाते थे। हल चलाते वक्त आप स्टोन्ड होंगे, आप कंप्लीटली कैनबीस से आउट होंगे तो भी बैल जो है वो खेत में चलती है और हल चलता है। या उस समय एग्रीकल्चरल इकोनॉमी में हम ये कहते हैं आज हल नहीं चलाएंगे कल चलाएंगे, चलता था। अभी कॉग्निटिव इकोनॉमी, भेजे से दुनिया चलती है, भेजे को अपनी तकलीफ दी तो आपकी जिंदगी बर्बाद हो जाए। कहने का तात्पर्य ऐसा है कि आज का फार्मर, आज का शेतकरी, आज का किसान भी भेजे से अपना हल चलाता है, क्योंकि कैसे बेचना, कहाँ बेचना, कौन से खत डालना, क्या नहीं डालना, बहुत आगे बढ़ गया। इसीलिए इस भेजे को यदि तकलीफ दी तो तकलीफ होगा और वीर और ऐश तकलीफ देती है। मैडम ने बहुत अच्छा पूछा प्रश्न, एडिक्शन हम कब कहते हैं, किसको एडिक्शन कहते हैं? जब हम किसी पदार्थ से हावी हो जाते हैं, यानी दो तरह का शब्द मैं अभी यहां वापरूंगा, एक डिपेंडेंस, एक टॉलरेंस। टॉलरेंस उसको कहते हैं जब हम कुछ पदार्थ लेते हैं कुछ मात्रा में खुशी पाने के लिए, अति खुशी इरेशनल जॉय पाने के लिए। छोटे बच्चे कभी हंसने के लिए कुछ नहीं लेते ना, अपने आप हंसते हैं और बड़े होते होते हम भूल जाते हैं। और वो पदार्थ को हम ज्यादा, हमें आज जितना लिया उससे कल खुशी नहीं पाए तो हम ज्यादा लेते हैं और ज्यादा लेते हैं और ज्यादा लेते हैं, उसको हम टॉलरेंस कहते हैं। शरीर आदि होता है, शरीर एडजस्ट होता है और शरीर उतना ही पदार्थ से आपको खुशी नहीं देती है, उसको टॉलरेंस कहते हैं। यू नीड मोर एवरी टाइम टू गेट जॉय। दूसरा है डिपेंडेंस। ये शब्द क्या है? ये शब्द यह है कि आप जो पदार्थ लेते थे, दारू हो या कैनबिस हो या अफीम हो, अफीम के एक्सट्रैक्ट हो या कोकेन हो या मेथ हो या मेफेड्रोन हो या LSD हो, वो नहीं लेने से शारीरिक तकलीफ जो होती है, विद्रॉल सिम्टम्स जो आता है, बहुत तकलीफ होती है, बहुत तकलीफ होती है और उसको विद्रॉल सिम्टम्स कहते हैं। तो जब हम आदीन होते हैं और बंद करने से विद्रॉल सिम्टम्स आता है, उसे हम डिपेंडेंस कहते हैं। अभी हम सिर्फ एडिक्शन के बारे में नहीं बात कर रहे हैं अर्चना जी, यूज के बारे में बात कर रहे हैं। यूज इज ऑल्सो एबनॉर्मल और अल्कोहल में ऐसा है कि प्रॉब्लम यूज भी है। हम पी के गाड़ी चलाते हैं, बीबी को मारते हैं, पति को मारते हैं, गुस्सा करते हैं, गड़बड़ करते हैं, बंदूक चलाते हैं, जैसे जेसिका लाल का खून हुआ। तो ए प्रॉब्लम यूज इज वर्स देन एडिक्शन। तो एडिक्शन के लिए डिपेंडेंस और टॉलरेंस। कैनबिस जो हम कहते हैं वीड और हैश, एक पत्ता है, वीड कहीं भी उसको ग्रो कर सकते हैं। उसके पत्ते से भांग तैयार होता है, उसके फ्लावरिंग टॉप से गांजा जो हम स्मोक करते हैं, जो लोग स्मोक करते हैं, और उसके जो पानी आती है, रेजिन जो आता है, उससे चरस या हैशिश, गांजा या मैरिजुआना या ग्रास, और ये कहीं भी ग्रो होता है। अफीम जो है वो टेम्परेट क्लाइमेट्स में ही ग्रो होता है। अफीम अरब के साथ यहाँ आया था और कैनबिस 4000 साल से यहाँ है, उल्लेख है वो अपने अपने स्क्रिप्चर्स में।
और भी अलग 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 पदार्थ है, पर सभी माताओं पिताओं को यह कहूंगा, पहला स्तोत्र मेरा, पहला स्तोत्र, बच्चों पर विश्वास कीजिए पर आपके आंखें खुले रखिए। हम बच्चों को भी ये कहते हैं, फॉल इन लव बट कीप योर आईज ओपन, दोनों के लिए उपयोगी है। ट्रस्ट योर चाइल्ड कंप्लीटली बट कीप योर आईज ओपन। जमाना ये है अर्चना जी, हम पहले बच्चों को कहते थे आप फुटबॉल जाके खेलो, आज फुटबॉल खेलने के बाद भीग लेते हैं। फुटबॉल से डोपामिन रश नहीं मिलता, उसे और डोपामिन रश चाहिए। तो पालकों को इतना ही कहूंगा, आप शकी मत होना, पर एक बात याद रखना, बच्चों पर विश्वास करना पर अपने आंखें को खुला रखना। और बच्चों को ये कहूंगा, बच्चे ना कहने की हिम्मत रखना, नो मीन्स नो। पिंक पिक्चर में अमिताभ बच्चन ने कहा है, अलग संदर्भ में, नो मीन्स नो, यह कहने की ताकत अपने माँ बाप से सीखना, अपने शिक्षकों से सीखना। सर, आज के कॉन्टेक्स्ट में, आजकल के बच्चों के कॉन्टेक्स्ट में, ये एडिक्शंस, ड्रग यूज, ये सब चीजों के बारे में बात करना क्यों रेलेवेंट है सर? क्यों हम ये सब बातें कर रहे हैं? जब मैं छोटा था तो मेरे पिता ने कहा, बेटा अल्कोहल मत पियो, लोग आपको बहकाएंगे और आपको भी लगेगा कुछ नया करना चाहिए, कुछ एक्सपेरिमेंट करना चाहिए। और जब हम बच्चे से युवा बनते हैं, फ्रॉम अ चाइल्ड टू अ टीनेजर, टीनेजर टू अ मैन, तब ऐसा लगता है कि छाती खुल जाता है और ऐसा लगता है कि हमें कुछ कुछ करना चाहिए। उस जमाने में व्हेन वी वर स्मॉल, एनवायरनमेंट वाज नॉट वेरी बैड, लोग संभालते थे। एक मेटाफर बताऊंगा, बंबई के ट्रेन से आप उतरते वक्त यदि गिर गए 1980s में, लोग आपको उठा के वहां बिठाते थे, चाय पिलाते थे, पावड़ा देते थे और घर भेजते थे। 1990s में और 2000 के बीच में क्या हुआ पता है? आप गिरते थे तो आपके ऊपर बिल्कुल नहीं वो चलते थे, दूर से उठ के वो निकल जाते थे पर आपको मदद नहीं करते। आज आपके ऊपर चल रहे हैं। तो अभी का एनवायरनमेंट खराब है, पहले का एनवायरनमेंट ऐसा नहीं था। अभी के एनवायरनमेंट में क्या है, स्विगी और जोमैटो से तेज ड्रग का कुरियर है, घर में मिलता है, प्रीडेटरी मार्केट, यानी आप तक पहुंचने की ताकत, आपको बहलाने की ताकत, आपको फोन पर कहना आप फ्री में ले जाओ, ऐसे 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 पर्यावरण में, ऐसे वातावरण में, व्हाट कैन द पेरेंट्स डू? तीन बातें याद रखना। एक स्तोत्र मैंने बताया और तीन स्तोत्र सुनना। 8 साल के अंदर आप आपके घर के कानून क्या है ये तय कीजिए। ये अमेरिका नहीं है भाई, ये हिंदुस्तान है। इट्स योर चॉइस, नो इट्स नॉट योर चॉइस, इट्स अवर रूल्स। कुछ कानून होना चाहिए, 3-4 rules, बाकी सब गाइडलाइंस रहा भी चलेगा। गाइडलाइंस काफी फ्लेक्सिबल होती है, फ्लेक्सिबल। आधे घंटे लेट आएंगे खेल से तो भी कोई दिक्कत नहीं है, एक वड़ा एक्स्ट्रा खाएंगे तो भी कोई दिक्कत नहीं, दो मिठाई चोरी करके खाएंगे तो भी कोई दिक्कत नहीं। पर ये जो रूल्स है ना, 8 साल के अंदर बताना, दिस इज नॉट एक्सेप्टेबल। पहला बाण, दिस इज नॉट एक्सेप्टेबल बाण, जहन के अंदर जाने के बाद कुछ समय के बाद बच्चे आपसे चर्चा करेंगे, करना चर्चा। दिस नो मीन्स नो, पिंक फिल्म में अमिताभ बच्चन कहते हैं नो मीन्स नो, ये दूसरे संदर्भ में। एक तो आपके 2-3 rules तय होना चाहिए और साथ साथ में रूल्स के साथ सॉफ्टवेयर डालना जरूरी है, स्टेटमेंट के साथ सॉफ्टवेयर। यानी क्या? देखो बेटा, 9th में जाओगे तो अच्छे बच्चे आपके साथ खेलेंगे, कुछ करेंगे, खुद बच्चे कहेंगे चलो यार कूल है, कुछ करके देखो। अरे कुछ करके देखो तो इंडियन आर्मी ज्वाइन करो, कुछ करके देखो तो अपने देश के लिए कुछ करो, अपने परिवार के लिए कुछ करो, इस पृथ्वी के लिए कुछ करो। ऐसे लोगों, ऐसे ऐसे जो लोग तुम्हारे पास आएंगे तो हमें आके बताना। ये सॉफ्टवेयर डालना जरूरी है और कुछ हद तक पदार्थों का ज्ञान देना भी जरूरी है। लोग कहते हैं कि पदार्थों का ज्ञान देंगे तो एक्सपेरिमेंट करके, ऐसा नहीं, पदार्थों का ज्ञान देंगे तो प्रिवेंटिव सॉफ्टवेयर दिमाग में बैठेगा। और आखिरी बात मैं कहता हूं,
कि आपके घर में ऐसा वातावरण जब बच्चे ने कुछ गलत भी किया तो आके आपको कह सके। और उस समय मैं पिछले बार भी कहा था, गलती की तो उसे जादू की झपकी देना, नजदीक लेना। When the child is wrong, hold him a little longer and a little stronger so that he can share and you can help him. बच्चों को नए माँ बाप नहीं मिलते हैं, फ्लिपकार्ट और अमेजोन में एक्सचेंज ऑफर भी नहीं है। तो ये दो तीन सॉफ्टवेयर डालना, रूल्स रूल्स कुछ रूल्स है वो हमारे फैमिली के रूल्स है, इसमें कोई चॉइस नहीं। ये कहना बहुत इम्पोर्टेंट है अर्चना जी। ये जो देखो एक ऑब्जर्वेशन है मेरा, SSC बोर्ड के स्कूल के बच्चों के माँ बाप बहुत ज्यादा चॉइस चॉइस नहीं करते हैं, पर इंटरनेशनल और ICSE के बच्चों के माँ बाप चॉइस, और चॉइस अच्छा रहता है क्योंकि इट हेल्प्स देम टू ग्रो, इट हेल्प्स देम टू रीड, इट हेल्प्स देम टू लर्न, इट हेल्प्स देम टू एक्सप्लोर क्रिटिकल थिंकिंग। सोचने का प्रक्रिया होना आवश्यक है। बस सोचने की प्रक्रिया किधर? हाँ, सोचने की प्रक्रिया हम कोविड से कैसे लड़ सकते हैं, उसके लिए क्या क्या उपाय हो सकता है, हमारे देश को कैसे मजबूत कर सकते हैं, हमारे पृथ्वी को कैसे हेल्दी कर सकते हैं। पर मेरा चॉइस है कि मैं कुछ भी गलत करूंगा ये नहीं चलेगा। बता दीजिए, हमारा हिंदुस्तान है, यहाँ अमेरिकन पेरेंटिंग नहीं चलेगा। तो ये कहना उस उम्र में बहुत जरूरी है। सो थ्री थिंग्स, फ्रेम योर रूल्स, टेल देम अबाउट सब्सटेंसेस and teach them to say no, and if they meet with an accident, don't fire a gun at them, don't say tumne paap kiya, tumne apni zindagi, apne pure parivar ka naak katwa di, nahi, koi naak nahi katta yaar, naak to yahan rehta hai, ye sochna ki galti hui yaar, aap logon ne bhi zindagi mein bahut galti ki hogi, use sambhalna, sawarna, aur fir se apne pairon pe khade hokar sahi raste par lana। सर, बच्चे जब बड़े होते हैं उनके अंदर जो बदलाव आते हैं या उनके अंदर जो रिस्क टेकिंग बिहेवियर वगैरह जो नई डेवलप होती है, क्या उन चीजों की वजह से उनका ये नई नई चीजों को एक्सपेरिमेंट करने की तरफ या उनके जो पीयर्स होते हैं उनकी तरफ से उनको ज्यादा ये चीजों में ये मिलता है, यानी इस तरफ झुकते हैं वो, ऐसा आपका कुछ आप पाते हैं? देखो जब मैं छोटा था ना तब हमारे साइकियाट्री पुस्तक में ऐसी थी कि जो माँ बाप झगड़ते हैं उनके बच्चे ही ड्रग्स लेते हैं, जो माँ बाप में अल्कोहलिज्म है वही लेते हैं ड्रग्स, जो माँ बाप मानसिक रोग से तकलीफ में है और गरीब है वही लेते हैं। ये सब चित्र बदल गया है, पूरा बदल गया है। मैं आपको बताता हूँ, नॉर्मल फैमिली में भी एडिक्शन आ सकता है। माँ बाप अच्छे हैं, संभालते हैं, सब कुछ देते हैं और अच्छी तरह से संवारते हैं, संस्कार भी अच्छा है, बर्ताव भी अच्छा है, फिर भी एडिक्शन आ सकती है। क्योंकि क्या है, अवेलेबिलिटी बढ़ गया है। एडिक्शन में तीन शब्द इंपॉर्टेंट है अर्चना जी। एक डिमांड रिडक्शन, यानी हम अवेयरनेस क्रिएट करके डिमांड को कम करते हैं। एक सप्लाई रिडक्शन, जहां 7-8 एजेंसी है हमारे, नार्कोटिक पुलिस, NCB, DRI, कस्टम्स, कोस्टल गार्ड्स एक्सेट्रा, इनके द्वारा इसकी अवेलेबिलिटी कम होना चाहिए। आज प्रॉब्लम है अवेलेबिलिटी का, सब जगह अवेलेबल, स्विगी और जोमेटो से फास्टेस्ट कुरियर ड्रग्स किया थे, तब सिर्फ एक्सपेरिमेंटेशन ये कारण नहीं है। एक बच्चा था 9th में, नीचे जाकर खेलता था। 12th स्टैंड के बच्चे ने कहा, बेटा तुम क्या खेल दो, आओ ना मेरे साथ, एक कश ले लो। सिगरेट का कश दिया, उसे पता नहीं था उसके अंदर क्या, उसे अच्छा लगा, फिर से मांगने लगा। 2-3 दिन ऐसे चला। एक हफ्ते के बाद उसने कहा, फ्री में नहीं, थोड़ा पैसा लगेगा, और वो पीने लगा। ऊपर घर पे लेट जाने लगा, और जब वो पीने लगा तब उसे पता नहीं था क्या हुआ, माँ ने कहा होमवर्क करो, उसने माँ को धक्का मारा, माँ चौंक गई कि आज तक मेरे बेटे ने हाथ नहीं उठाया, हमारे संस्कार अलग है। माँ चौक गई, जाके स्कूल प्रिंसिपल से बात किया। स्कूल प्रिंसिपल ने कहा, मुझे नहीं पता उसको डिप्रेशन हो सकता है। उन्होंने कहा कि वो डिप्रेशन हो सकता है, इसीलिए आप किसी के पास कोई साइकोलॉजिस्ट और साइकेट्रिस्ट के पास जाके मिल लेना। मेरे पास आए, मैंने कहा यूरिन टेस्ट करो। 20 साल पहले ये मैं नहीं कहता था, 20 साल पहले मैं कहता था कोई स्टडी का स्ट्रेस है क्या, कोई एग्जाम का स्ट्रेस है क्या, कोई शिक्षक ने आपको डांटा है क्या, कोई बच्चों ने आपको बहुत तकलीफ दी है क्या। अभी यानी हमने कहा यूरिन टेस्ट कर, यूरिन में कैनाबिस पॉजिटिव आया, और कैनाबिस पॉजिटिव आने पर
बाबा अब तो बहुत शॉक में चले गए, हमारे खानदान में ऐसा नहीं, खानदान छोड़ो यार, पर्यावरण एनवायरनमेंट में एडी ड्रग्स है, लोग गली गली में बेच रहे हैं, लॉ एनफोर्सिंग एजेंसीज का पता नहीं मुझे क्या, बट अवेलेबिलिटी इतना इजी है, इतना इजी है, फोन कॉल अवेलेबल, फोन नंबर अवेलेबल है, फोन करके बुला सकते हैं, आदमी नीचे आएगा बिल्डिंग में, इतना ज्यादा अवेलेबिलिटी में माँ बाप को क्या करना चाहिए, माँ बाप को सतर्क रहना चाहिए। आपके मोहल्ले में एसोसिएशन के सेक्रेटरी हो तो सिर्फ पानी आया क्या, सिक्योरिटी वाला आया नहीं, ये तुम्हारा काम नहीं है, आपका काम है आपके पर्यावरण में क्या बिकता है ढूंढो जरा, 2 किलोमीटर के रेंज में घूमो, और ऐसे कुछ है तो पुलिस के नजदीक पुलिस को इन्फॉर्म करो। पेरेंट्स के इनिशिएटिव से हम वहां पर अपने मोहल्ला को साफ रख सकते हैं, डॉक्टर्स के इनिशिएटिव से अपने मोहल्ला को साफ रखते हैं, मंदिरों के पुजारी के इनिशिएटिव से हम अपने मोहल्ला को साफ रखते हैं। तो ये हालत में सिर्फ घर में बैठ के प्रवचन देके नहीं चलेगा, यू विल हैव टू क्रिएट पेरेंट ग्रुप्स इन योर सोसाइटी, इन योर मोहल्ला, डॉक्टर्स ग्रुप्स इन योर मोहल्ला, प्रीस्ट्स ऑफ डिफरेंट कलर्स ऑफ डिफरेंट डिनोमिनेटर्स नीड टू वॉच द लोकेलिटी ऑफ अवेलेबिलिटी को हम काटे। मैं ये भी कहूंगा अर्चना जी, मस्जिद बंदर में पेरेंट्स इकट्ठा हुए और पेडलर्स को बहुत मारे, पेडलर्स को मारना मैं उचित नहीं समझता हूँ। नागा वुमेन्स एसोसिएशन ने वहां ड्रग्स का विरुद्ध बहुत काम किया, सभी अपने हिंदुस्तान में कई जगह पर पेरेंट्स उठे, जब पेरेंट्स उठते हैं तो सब अच्छा होता है। तो इसके लिए पेरेंट्स को ऐसे समझना चाहिए कि एनवायरनमेंट अलग है और उनका रोल सिर्फ प्रवचन और संस्कार का नहीं, उनका रोल है एडवोकेसी और एक्टिविज्म का, उससे शायद शायद बच्चे इनिशिएट नहीं करेंगे। Absolutely, sir. So it's a big menace. बहुत ज्यादा अपने tentacles spread कर चुका है ये. So एक के दो means सिर्फ drug agencies का ये काम नहीं है, जब तक सब साथ में मिलके एक तो awareness create नहीं करेंगे और दूसरा हम साथ में मिलके ये चीजों के ऊपर अपने अपने खुद के areas को और अपने बच्चों को संभालने का काम नहीं करेंगे, सिर्फ drug controlling agencies इसमें नहीं कर पाएंगे कुछ। सर ये हम जो आजकल टीवी पे न्यूज पे देखते हैं कि बॉलीवुड का हम बहुत ज्यादा सुन रहे हैं, यू नो विद दिस ड्रग्स एंड बॉलीवुड, सो एक नोशन है एक लोगों के मन में एक यू नो कि ये बहुत हाई प्रोफाइल सोसाइटीज में ही ये सब होता है, सो आप इसके बारे में कुछ बताना चाहेंगे, क्या ये सिर्फ हाई प्रोफाइल सोसाइटीज में होता है या बहुत लो प्रोफाइल सोसाइटीज में होता है, हमारे आजू बाजू में नहीं है क्या ये सब, हमारे बच्चों को कुछ नहीं होगा? उर्मिला जाधव CWC मेंबर हमारे आज श्रोता है। CWC यानी चिल्ड्रन वेलफेयर कमिटी, चाइल्ड वेलफेयर कमिटी, जो जुवेनाइल जस्टिस एक्ट के कानून है उसके उसके तहत दो चीज होती है, केयर एंड प्रोटेक्शन ऑफ चिल्ड्रन एंड एंड प्रोटेक्शन एंड एंड वर्किंग विद चिल्ड्रन हु डिफाई द लॉ। उनका कहना है, उर्मिला जी का कहना है और मेरे बहुत सारे है दोस्त उनका कहना है कि दिन में 2 एप्लीकेशन आती है झोपट पट्टी में से, 5 से 18 साल के बच्चे हमारे ड्रग्स लेते हैं, हमें कहीं ना कहीं उसको उनका इलाज दो। मेरे पास कम से कम हफ्ते में 3-4 माताएं आती है जो मोल करें जो घर में काम करते हैं, वो कहते हैं हमारा बेटा रात भर नहीं आता है, पता नहीं क्या करता है, गलती बहुत मुश्किल से लाते हैं, मैं दिखता हूँ वो कैनबीज और MD ये दो चीज वो लेते हैं, उनको वो बिल्कुल असहाय है, दे आर हेल्पलेस, उनका कोई मदद नहीं करता, उनके आंसुओं का फोटो अखबारों में नहीं आती है, आंसुओं को भी कीमत है, कुछ आंसू अखबार में छपते हैं, टीवी चैनल 3-3 हफ्ते तक उसको चलाते हैं, जैसे उनके ही बच्चे को तकलीफ है यार। IMA को कहता हूँ, IPS को कहता हूँ, सभी NGO कहता हूँ, सभी एक्टिव लोग कहता हूँ, आपके बिल्डिंग के बाजू के स्लम में जाकर थोड़ा पदयात्रा कीजिए, गांधी जी ने भ्रमण किया था, और देखिए गरीब परिवार के बच्चे कैसे हावी हुए, उनका उनका दोष नहीं है यार, नो चाइल्ड इज बैड एंड एवरी चाइल्ड इज अ स्टार, देयर आर नो स्टार किड्स, एवरी चाइल्ड इज अ स्टार। और जाके वहां देखिए वो गरीब महिला जो घर घर जाके काम करती है, उसे पूरे दिन काम करना पड़ता है, उनके पति शायद और किधर काम करें, उनके बच्चे आदीन है और काफी बच्चे मृत्यु पाए हैं MD के वजह से। तो ये गरीबों का बहुत बड़ा बीमारी है
और मुझे और एक चीज कहना है कि गरीब हो तो आत्महत्या की संख्या बढ़ती है। आप हाथ गाड़ी चलाते हैं और डेली वेज अर्नर्स है तो आपकी आत्महत्या की संख्या बढ़ती है। और ग्लोबलाइजेशन में द पुअर आर ब्लाइंडेड, नोबडी इज इंटरेस्टेड। चिकना छोकरा का फोटो हर एक एडिटर को अच्छा लगता है। ये गरीब काला दुबला दुर्बल बच्चों का फोटो से अखबार नहीं बिकती है, चैनल नहीं चलती है। तो माय डियर अर्चना, दिस नीड्स एक्टिविज्म। इट इज एज मच एज इन पुअर। इट्स नॉट अ बॉलीवुड फिनोमेना, इट्स अ फिनोमेना अक्रॉस ऑल ग्रुप्स। माँ बाप कुछ हाई राइज में खुद कोकेन लेते हैं, खुद कैनबिस लेते हैं, तो बच्चे अपने आप लेंगे। मध्यम वर्गी में भी उतना ही है। जो पॉकेट्स होली पॉकेट्स था हमारे बंबई में, पार्ला पूर्व वडाला संस्कारी पॉकेट, तिथे पण ड्रग्स आहे आणि भरपूर आहे। सो माय डियर पेरेंट्स, जैसे जैसे परिवार छोटे होते गए, जैसे कोई चाचा मामा का ध्यान कम हो गया। आपको याद है, आपको याद है अर्चना, आप जो बच्ची थी ना 18 साल की 19 साल की, तब यदि आपने किसी लड़के से बात किए तो आपके घर तक घुस जाता था। मैं जब छोटा, मेरे सामने सेंट जोसेफ स्कूल था और स्कूल थे और हम वी वर इन बॉयज स्कूल, यदि इफ वी टॉक टू अ गर्ल द न्यूज वुड गो टू द हाउस। दैट वाज द विस्परिंग कैंपेन ड्यूरिंग दैट एरा बिकॉज़ द सोसाइटी वाज कनेक्टेड। और ऐसे कुछ हुआ तो इमीडिएटली हमें वो रोकते थे। आज सोसाइटी डिसकनेक्टेड है तो फिर से कनेक्ट करके पेरेंट्स को इकट्ठा होना, समाज को इकट्ठा होना और अपने लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज को सतर्क रखना आवश्यक है। आंसू की कीमत सेम है। अखबारों पे ध्यान मत देना, टीवी चैनल्स पर ध्यान मत देना। एक गरीब के आंसू की कीमत बड़ी है क्योंकि उसे कोई नहीं है उसके साथ। अमेरिकी आंसू के साथ ढोल बैंड बाजा भी है। तो मुझे ऐसा लगता है इट इज अ ड्रग एडिक्शन इज अक्रॉस ऑल बॉर्डर्स एंड द बिग फिश आर नेवर कॉट, दे डाई इन इंग्लैंड। तो अनलेस इट बिकम्स एवरीबॉडीज बिजनेस, वी कैनॉट कर दिस एडिक्शन। अर्चना जी, पेरेंट्स को सीमा उल्लंघन करके ये सोचना होगा कि मैं यदि समाज का सोचूंगा तो मेरे बच्चे बचेंगे, मैं अपने बच्चे का सिर्फ सोचूंगा तो समाज डूब जाएगा। एंड दैट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। एब्सोल्युटली। सो बेसिकली ये सिर्फ एक कोई पर्टिकुलर सोसाइटी का प्रॉब्लम नहीं है, दिस इज अ प्रॉब्लम अक्रॉस जनरेशन, आई वुड से अक्रॉस ऑल सोशल मीडिया, rather all the social classes, and सबने साथ में मिलके इसके ऊपर काम करना जरूरी है। नॉट जब सिर्फ हमारे बच्चे उसमें इन्वॉल्व होते हैं उस वक्त आगे सोचना जरूरी नहीं है। एक तो हमारे बच्चे इसका शिकार नहीं हो और हम हमारे बच्चों के साथ बाकी बच्चों का भी किस तरह से ख्याल रख सके वो भी उतना ही जरूरी है। दिस इज व्हाट सर इज ट्राइंग टू से। Also Archana, yes, sir. And parents should build their networks with the child welfare committee. थोड़ा सा अलग अलग तरह के एडिक्शंस के बारे में आपसे जानना चाहेंगे, जैसे अल्कोहल एडिक्शंस, कैनाबिस, मारिजुआना, जो आपने सब नाम लिए हैं। सो थोड़ा सा हम चाहेंगे आप पेरेंट्स को या बच्चों को भी उसके बारे में जानना जरूरी है, ये चीजें क्या होती हैं सर। जरूर। हाँ, पहले तो मैं वो इनहेलेंट एडिक्शन, सूंघने का एडिक्शन, आपने देखा होगा कुछ बच्चे रास्ते पर टुअल लेते हैं और ऐसे सूंघते हैं, वो गम सूंघते हैं, टॉल्यूएंस सूंघते हैं। ये छोटे बच्चे, रास्ते के बच्चे बहुत करते हैं। और एक बार मैंने देखा 18 साल पहले, एक बहुत बड़ा स्कूल जहाँ टॉपर्स निकलते हैं और जहाँ उस स्कूल में भेदभाव था, जो 45 के नीचे उनको और एक डिवीजन, 55 के ऊपर ये डिवीजन, 85 के ऊपर वो डिवीजन, ऐसे ऐसे जगह पर एक पूरा बैच इनहेलेंट अब्यूज करने लगा। टॉल्यून, वो गम को वो टुअल में डाल के सूंघते हैं, जिससे ब्रेन में बस इफेक्ट आता है, पूरे शरीर में तकलीफ होता है, ब्रेन में बहुत ज्यादा तकलीफ होता है। ये इनहेलेंट अब्यूज कहते हैं। ये सरकारी फिगर्स है, मेरा नहीं, 2019 मिनिस्ट्री ऑफ सोशल वेलफेयर, 77 लाख
इन हिंदुस्तान में इनहेलेंट यूज करते हैं, 22 लाख को समस्या है और 8.5 लाख उससे आधी ने डिपेंडेंट है, और ये 0.7% पीपल यूज, 0.21% है प्रॉब्लम्स, 0.08% एडिक्टेड, यानी आपने देखा तो 0.36% ऑफ चिल्ड्रन एक्चुअली यूज दिस. देन कम्स अल्कोहल. अल्कोहल में क्या हुआ पता है आपको? बहुत साल पहले एवरेज एज ऑफ अल्कोहल वाज 28 इन इंडिया, अभी बहुत कम हुआ है. एज ऑफ इनटेक ऑफ ड्रग्स हैज गॉन डाउन, एज ऑफ इनटेक ऑफ अल्कोहल हैज गॉन डाउन, एज ऑफ इनटेक ऑफ सुसाइड हैज गॉन डाउन, एज ऑफ डिप्रेशन हैज गॉन डाउन. तो आज अल्कोहल 14.6% लोग यूज करते हैं, 16 करोड़ यूजर्स, 5.2% हैव प्रॉब्लम्स, प्रॉब्लम ड्रिंकिंग इज वर्स देन एडिक्शन, एंड 2.7% of Indians are dependent and are addicted. तो इसका मतलब है 27.3% are men, 1.6% are women, 1.3% are kids between 10 to 17 and 18 ke above, 71.1% adults, total population 14.6. Alcohol सबसे ज्यादा छत्तीसगढ़, त्रिपुरा, पंजाब, अरुणाचल प्रदेश, गोवा, अंडमान निकोबार, यूपी, मणिपुर, हमारा महाराष्ट्र है जो काफी नीचे आता है, अराउंड 10.2%, और पूरे इंडिया में 27.3% मेल उसको यूज करते हैं और 14.6% द टोटल पॉपुलेशन. ये फिगर 2019 गवर्नमेंट ऑफ इंडिया पूरे हाउसहोल्ड सर्वे करने के बाद उन्होंने ये लाए फिगर्स. और टॉप 10 स्टेट जहां लोगों को हेल्प की आवश्यकता, यूपी में 160 लाख लोगों को हेल्प की आवश्यकता, और हमारे शहर, हमारे प्रांत में 30 लाख अल्कोहलिक्स नीड हेल्प इमीडिएटली. हाँ, इसको कहते हैं गांजा. दिस हाउ इट लुक्स. और मुझे आज भी याद है अर्चना जी, एक पेरेंट ने कहा मुझे, मेरा बच्चा आजकल गार्डन में जाके पढ़ाई करता है. मैंने कहा आपको कैसे पता? उसके उसके पॉकेट में घास जैसे पता रहता. मैंने कहा बेवकूफ, वो घास नहीं, वीड है, ये फ्लावरिंग टॉप से आता है. और जब मैंने कहा तो मैं सभी माँ बाप को कहता हूँ, बच्चे यदि लेट आते हैं, बच्चे यदि बर्थडे पार्टी बहुत मनाते हैं, बहुत सारा बर्थडे पार्टी, बच्चे झूठ बोलते हैं, बच्चों के बैग में आई ड्रॉप्स क्योंकि आई ड्रॉप्स को आने से पहले लाल लाल जो होती है ना, उसको वो निकालने के लिए, और ऐसे कुछ है तो एयर ऑन द साइड ऑफ स्क्रीनिंग द चिल्ड्रन फॉर एडिक्शन. हाँ, ये जो गांजा, ये हशीश है, ये भांग है जो लीव से बनता है, कैनबिस कहीं भी उगता है. एक, एक एक बच्चे ने अपने बिल्डिंग के कॉलोनी में उगाया, क्योंकि उनके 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 सोसाइटी के चेयरमैन को नहीं पता था ये कैनबिस, ये भांग, ये हशीश और ये गांजा. ग्रीन होती है और ये जब बच्चे लेट आते हैं पार्टी में, बहुत पार्टी होता है और वो बहुत कुछ ऐसे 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 करते हैं, तो वो गांजा होता है. अभी कुछ बातें मैं आपको बताऊंगा, उसको फेंक दीजिए, उसको बार बार फेंक दीजिए, जो भी है वो एडिक्शन के विरुद्ध जो काम करता है उसको बाहर फेंकना चाहिए, और इस चीज के बारे में बात करते हैं उसको भी बाहर फेंकना चाहिए. हाँ, तो सर, somebody is annotated, if you could just restart your this thing, this will, and anybody who's annotating will be put out of the meeting with immediate effect. So please do not do it. Don't disturb. If you do not want to attend, please leave the meeting. Yeah, can you see the slide? Sir, it is visible, but it is with annotations. So if you can just, okay, yeah. कोई बात नहीं. बच्चे क्या कहते हैं? सभी वीड लेते हैं. हार्मलेस है. ओबामा ने लिया था. स्कैंडिनेवियन कंट्रीज में बहुत लीगल. एम्स्टरडम में वीड कियोस्क, पर हॉलैंड कुछ कुछ नहीं बनाता यार.
हॉलैंड हॉलैंड ने न तो वो माइक्रोसॉफ्ट बनाया, न तो गेट्स बनाया, न तो जहाज बनाया. वीड इज हार्मलेस, इट इज नॉट एडिक्टिव. वीड प्लांट है, अल्कोहल इज मोर डेंजरस. हिम्मत आती है, ऐसे लोग कहते हैं. अरे वो बच्चे का, बच्चे के बारे में जो मैंने बताया, उस बच्चे के मित्र ने कहा तुम्हें कोई भी अटैक किया तो मैं हूँ, तेरे कोई तकलीफ किया तो मैं हूँ, चिंता मत करना. और एक दिन उसने गाड़ी लेके गया, ठोक डाला, तब ये बच्चे आ गए पुलिस पुलिस स्टेशन में. जब माँ बाप गए मिलने के लिए, बच्चों के साथ बहुत सारे दोस्त थे और सभी जो थे वो वीड लेने वाले थे. फिर लोग बच्चे कहते हैं इट इज कूल टू टेक ड्रग्स, पढ़ाई में इंटरफेयर नहीं होती. बस सच बात क्या है? सच बात है कि मेमोरी में तकलीफ होती है, कॉन्सेंट्रेशन में तकलीफ होती है, इमोशंस बहक जाते हैं, गुस्सा बहुत आता है, बिहेवियर बहुत चेंज होता है, थिंकिंग में फर्क होता ही होता है. एक बच्चा नीट के लिए तैयारी कर रहा था, मॉक टेस्टों से बहुत अच्छे मार्क्स मिले, और बीच में उसने कहा मैं नीट नहीं दूंगा. पेरेंट्स वर वेरी अपसेट एंड दे डिड नॉट नो व्हाट टू डू. और जब आया था तो वो कैप था, कैप पहना था, चोटी भी थी. माँ बाप ने कहा ये कुछ नया नया है. फिर बाद में शांति से जब मैंने पूछा लॉस्ट ऑल इंटरेस्ट डॉक्टर शादी, आई डोंट थिंक आई शुड बी डूइंग, आई शुड बी डूइंग म्यूजिक. मैंने करो यार म्यूजिक. फिर बाद में जब टेस्ट किया गया तब पता चला कि वो कैनबिस लेता है. उसका इंटरेस्ट चला गया, उसके ध्यान कॉन्सेंट्रेशन सब निकल गया और कहने लगा कि मैं नीट नहीं दूंगा. और ऐसे जब हम कहते हैं तो उसमें ऐसा भी है, ऐसा भी है. कुछ बच्चों के जब टेस्ट हम मांगते हैं तो बच्चे दूसरे के पेशाब देते हैं ताकि वो नॉर्मल आए. तो ध्यान रखिए कैसे वो यूज करना. और बाद में इट कांट बी फाउंड बाय माय पेरेंट्स. मैं माँ बाप को सभी को कहता हूँ बच्चे जब आते हैं बाहर से उनको हक करो ताकि आपको स्मेल आ जाए. माँ बाप को अल्कोहल का स्मेल पता है पर वीड का स्मेल पता नहीं, और जो मीठा मीठा स्मेल पता नहीं, वो कहते हैं 4000 साल से है, इस मेरी जिंदगी है, मुझे अच्छा लगता है, मुझे किक अच्छा लगता है. पर उन्हें यह नहीं पता है कि लेने के बाद ये THC जो है टेट्रा हाइड्रोकैनाबिनॉल से ब्रेन में चेंजेस होते हैं, उनकी रियलिटी डिस्टॉर्ट होती है, याददाश्त में फर्क पड़ता है, मार्क्स जरूर कमाते हैं, जरूर कमाते हैं. और साथ साथ में 16 इयर्स के पहले जिन्होंने स्मोक किया उनका ब्रेन डेवलप नहीं होता है. प्री फ्रंटल कॉर्टेक्स जो बहुत आवश्यक है जिंदगी के लिए, जो फ्रंटल लोब के सामने जो छोटा सा ब्रेन है, दैट इज द ब्रेन विच हेल्प्स अस टू टेक द राइट डिसीजंस, विच हेल्प्स अस टू रिफ्लेक्ट, विच एक्चुअली हेल्प्स अस टू थिंक वेरी क्लियरली, इट हेल्प्स अस टू मूव अहेड इन लाइफ. एंड ऑल दिस इज सो इम्पॉर्टेंट. एंड दिस प्री फ्रंटल कॉर्टेक्स इज दैट पार्ट ऑफ द ब्रेन विच विल नॉट गो इफ यू स्टार्ट स्मोकिंग अर्ली इन लाइफ. And white matter changes also happens in the brain among those who have used marijuana and those who have not. And I think that is important. Let's talk about methamphetamine, white powder, which is very dangerous. It's either smoked, snorted, ingested, खा सकते हैं और inject कर सकते हैं. और उससे क्या होता है? उससे psychosis यानी पागलपन, brain में bleeding, abuse, addiction होती है. और साथ साथ में ब्रेन के स्ट्रक्चर्स होते हैं चेंज और ऐसे सब होता है. तो इट इज इम्पॉर्टेंट फॉर अस टू अंडरस्टैंड कि कैनबिस क्या है. और कैनबिस में लोग ऐसे भी कहते हैं कि ये अल्कोहल से अच्छा है. अब अल्कोहल क्यों पीते हो? अल्कोहल बंद करो, ये ले लो. और माँ बाप को बिल्कुल नहीं, अल्कोहल के लिए ग्लास ये सब लगता है, उसमें सिर्फ आप दूर जाके करेंगे. क्या बताओ अर्चना जी, बम्बई में काफी स्पोर्ट्स ग्राउंड में रात को कोने में कैनबिस लेते हैं, बर्थडे पार्टी में केक नहीं, कैनबिस पीते हैं. और हर एक बच्चे जो ज्वाइंट उनको बताता हूँ, इट इज नॉट कूल टू टेक दिस, इट विल डिस्ट्रॉय योर कैरियर. माय डियर बॉयज एंड गर्ल्स, एट बिटवीन द एज ऑफ 14 to 18 योर कैरियर्स आर एस्टेब्लिश्ड, योर रोड इज प्लान्ड. कौन से रास्ते से चलोगे 18 साल में तय हो जाता है, 18-19 तक तय हो जाता है. और ऐसे समय पर आपने भेजे को इंसल्ट किया, बेजे के ऊपर आघात किया, एंड यू हिट द ब्रेन विद आर्टिफिशियल केमिकल्स. इवन इफ यू से दैट योर डैड हैज स्पोकन, एंड दैट्स सम डैड्स आर वेरी बैड. हम तो बच्चे थे, हमने सब कुछ किया था, फिर भी हम यार इतने बिजनेस में टॉप एंड टॉप हुए. अरे तुम बच्चों को जब सिखाते हो जो अच्छे बातें किए वो सिखाओ यार. तुम्हारे सब जो घपले है ना, जो लफड़े हैं वो मत सिखाओ, और वो लफड़े से बाहर आकर कैसे आपने अच्छा काम किया ये सिखाओ. Yes, it can be necessary. I would say pool parenting is very important because families have become small. Pool parenting का मतलब क्या है?
पांच छह पेरेंट्स उसी उसी क्लास के सभी बच्चों के ऊपर ध्यान देते हैं, कुछ पेरेंट्स कुछ सब सब इकट्ठा होकर हिंदी सिखाएंगे, कुछ पेरेंट्स मैथ सिखाएंगे, कुछ पेरेंट्स फिजिक्स सिखाएंगे, और कुछ पेरेंट्स कभी कभी सभी बच्चों को लेके बाहर घूमने ले जाएंगे, तो लोड कम होता है पेरेंट्स का, ऑटोमेटिक एक आर्टिफिशियल ज्वाइंट फैमिली तैयार होती है। आज ज्वाइंट फैमिली बंद है, इसलिए हमने आर्टिफिशियल ज्वाइंट फैमिली तैयार होना बहुत जरूरी है। अर्चना जी जब थी छोटी या मैं जब था छोटा, तब हमने यदि किसी लड़की और लड़के से बात किया तो वो पूरा इंटेलिजेंस एजेंसी घर तक पहुंचती थी, आज बंद है तो वो फिर से स्टार्ट करना बहुत जरूरी है। सो बेसिकली एडिक्शंस या पेरेंट्स अगर यू नो जॉय जस्ट फॉर एंजॉयमेंट यूज कर रहे हैं, देखकर बच्चे सीख सकते हैं, या तो फिर देर आर पेडलर्स जो शुरुआत में सिर्फ आपको एंजॉयमेंट के नाम पर आपको शुरुआत करवाएंगे और बाद में उससे आपको एडिक्शन लग जाएगा। दोस्तों की पार्टी में अगर जाएंगे, दोस्तों की पार्टी में अगर कोई यूज कर रहा है, सो एज पीयर्स आपको कोई चीज बोली जाती है, जैसे सर बोल रहे हैं ना बोलना नहीं सिखाया जाता या ना बोलना नहीं सीखते, उस तरह से पहले शुरुआत होती है। लेकिन जब शुरुआत होती है तब वो शुरुआत के बाद जब आपका शरीर वो चीज का आदि हो जाता है, उसके बाद में उस पे डिपेंडेंस होने के बाद एडिक्शंस की शुरुआत होती है। सो शुरू में ही ये चीजों से दूर रहना सबसे ज्यादा जरूरी है। और ये दूर कब रहेंगे, जब आपको मालूम हो कि ये प्रॉब्लम क्या है, प्रॉब्लम किन चीजों की वजह से होता है, ये सब लेने के बाद आपके शरीर में आपके मन के ऊपर क्या बदलाव आएंगे और उससे आगे चल के आपकी जिंदगी किस तरह से अफेक्ट हो सकती है, ये जब मालूम होगा तब जाकर आप ये चीजों से शायद दूर रहने के सोचेंगे। सर आपसे पूछना चाहूंगी कि ये जो आपने बताया अबाउट डिफरेंट टाइप्स ऑफ एडिक्शंस, उसमें जो मानसिक चेंजेस आपने बताए कि ब्रेन में यू नो व्हाइट मैटर एंड देयर आर चेंजेस देयर, वो छोड़ के शरीर के ऊपर ये चीजों के क्या परिणाम हो सकते हैं? हाँ बिल्कुल बिल्कुल, यदि हमने एमडी का बात किया, मेफेड्रोन व्हाइट पाउडर, उसको मिया मिया हम कहते हैं, उससे ब्रेन के ऊपर असर होता है और उससे हेलुसिनेशंस हो सकता है, अपने अपने शरीर के लिवर किडनी के ऊपर असर होता है, ज्यादातर लिवर पर, और व्हाइट पाउडर जो है उससे वेट कम हो सकता है, उससे हार्ट बंद हो सकती है, उससे जान जा सकती है। क्या बताओ अर्चना जी, lot of deaths have happened among the poor because of white powder, methamphetamine and mephedrone. जो cocaine afford नहीं कर सकते हैं वो mephedrone बिल्कुल लेते हैं, तो शारीरिक नुकसान भी बहुत होता है। और मैं इस स्लाइड से आपको बताऊंगा, हरेक सिस्टम को एलएसडी अफेक्ट कर सकता है, वैसे और भी ड्रग्स बिल्कुल उसको अफेक्ट कर सकते हैं। और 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 एक बात यह है कि मैंने कहा नहीं, मैं बिल्कुल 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 भूल गया, वो बात यह है कि जो बच्चे उदास होते हैं किसी भी बात, ब्रेकअप होने के बाद या पढ़ाई में तकलीफ होती है, माँ कहती है तुम्हें डॉक्टर बनना है, वो कहता है मुझे मैथ साइंस पल्ले नहीं आता है, मुझे छोड़ना है मैथ्स, मुझे नहीं जमता है, मुझे मुझे आर्टिस्ट बनना है, मुझे स्पोर्ट्समैन बनना है, और जब वो स्ट्रेस में आते हैं स्ट्रेस, और माँ बाप से नहीं जमता है, पढ़ाई से नहीं जमता है, और साथ साथ में शिक्षकों के साथ नहीं जमता है, या घर में क्लेश है, बहुत सारा क्लेश है, तो थोड़ा गम को कम करने के लिए वो लेते हैं, जिससे वो आदि हो जाते हैं। तो जिनको मानसिक तकलीफ है वो बच्चे भी इम्पोर्टेंट है, साथ साथ में कुछ इम्पल्सिव बच्चे होते हैं, इम्पल्सिव कुछ वो प्रयोग करते रहते हैं, कुछ ना कुछ इम्पल्सिव बच्चे वो लीडर हो जाते हैं और वो बिल्कुल हमें अच्छा लगने के लिए बिल्कुल प्रयोग करते हैं। कुछ बच्चों में कंडक्ट ट्रेट्स होता है, झूठ बोलना, चोरी करना, बच्चों को मारना, प्लेजर सीकिंग बिहेवियर होता है, वो भी इसके पिछले। पर मेरा एक बात कहना है, यदि अपने बच्चे ने लिया तो उस पर बंदूक मत चलाना, बंदूक चलाओगे तो तकलीफ होगा, अंदर से घुट घुट के वो बड़ा होकर के साइकेट्रिस्ट के पास कहेगा कि मेरे माँ बाप ने मुझे अब्यूज किया। आपका फर्ज है उसे इलाज की तरफ लेना। पर कुछ बच्चे ऐसे कहेंगे ये इलाज की मुझे कोई आवश्यकता नहीं है, इट इज नॉट एन एडिक्शन, व्हाट डू यू नो, इट इज अ रिक्रिएशनल ड्रग। मानता हूं कि वीड और हैश में साइकोलॉजिकल विड्रॉल नहीं होती है, फिजिकल विड्रॉल भी नहीं होती, तो कैसे भी करके मनाना। बच्चे सिर्फ आपका नहीं सुनते हैं, बच्चे कभी कभी अपने चाचा मामा बाजू वाले डॉक्टर फैमिली डॉक्टर शिक्षक किसी का ना किसी को कहकर उसे इलाज की तरफ ले जाना। और तब माँ बाप को क्या लगता है, हम किसी को नहीं बताएंगे। कुछ बच्चे आए थे मेरे पास, उन्होंने कहा मेरे स्कूल में मत बताओ,
मेरा नाम खराब हो जाए, मानता हूँ नाम खराब हो जाएगा, पर कभी कभी शिक्षकों का ध्यान से बच्चे भी अच्छे हो जाते हैं। शिक्षक, शिक्षक, माँ बाप, आपके बच्चे, उनके दोस्त, अच्छे दोस्त और आपकी फैमिली, ये एक साखली बनना चाहिए। दैट शुड बिकम अ थ्रेड सो दैट योर किड्स आर नाकाबंदीफाइड, नाकाबंदीफाइड ओनली फॉर ड्रग्स बट दे कैन डू एवरीथिंग एल्स एंड दैट इज इंपॉर्टेंट। ऑल्सो ऑल्सो यदि बच्चे ने कहा हम नहीं जाएंगे, हम नहीं जाएंगे डॉक्टर के पास, और आपको झगड़ते भाग जाते हैं बाहर, आपके सुनते नहीं है, वो 16 साल के हैं सुनते नहीं है, फिर जब मर्जी आते हैं और आपके बीच में बहुत बड़ा झगड़ा होता है, तब माँ कहती है तुम अपना बच्चा है यार, उसको बाहर मत छोड़ो, बाहर छोड़ोगे तो और भी लेगा। माँ बाप पिताजी कहता है नीचे एक दिन उसको उसको बैठने दो, उससे क्या नुकसान होगा, और आपस में जब आप झगड़ते हो तो तकलीफ होगी, तो कैसे क्या करना। आपके साइकोलॉजिस्ट, साइकियाट्रिस्ट या आपके आसपास के टीचर, इनका राय लेकर आप दोनों एक ही पेज में होना चाहिए। और ये दो जो बच्चे जाते हैं और कहते हैं हम नहीं छोड़ेंगे, हमारा यही है, हमको कुछ नहीं करना है, इस साथ और माँ बाप को भी धक्के मारता, कुछ नहीं कर सकते हैं, तब कुछ माँ बाप बोलते हैं तुम जो लेना है घर पे लो, उसको हाँ मिनिमाइजेशन बोलते हैं, अच्छा नहीं है वो। ऐसे समय पर एक जैसे कंपनी में जब प्रोडक्ट फेल होता है तो दे गो बैक टू द बोर्ड रूम, चर्चा करते हैं, सोचते हैं, अलग अलग उपाय सोचते हैं, तो इमोशन में आके शर्म से मैं किसी को नहीं बताऊंगा, मेरा नाम खराब हो जाएगा, बच्चे का नाम, जिंदगी कुछ नहीं होता। आप मदद लेकर बोर्ड रूम में, घर के बोर्ड रूम में, आपके जो खास फ्रेंड्स है, आपके जो अच्छे रिश्तेदार है, आपके बच्चे के हित में जो बात करते हैं, बच्चे का ह्यूमन राइट वायलेट नहीं करेंगे, मारेंगे नहीं, पिटेंगे नहीं, ऐसे लोग इकट्ठा करके 7-8 लोग इकट्ठा आते हैं तो नया आइडिया आ जाता है। मैं उसे उससे बोलूंगा, मैं धीरे से उससे बात करूंगा, मैं फिर धीरे से बाद में इससे बात करूंगा, मैं शिक्षक, तो ये उपाय ढूंढना, गोइंग बैक टू द बोर्ड रूम एंड फाइंडिंग एन आंसर सो दैट ही कम्स फॉर ट्रीटमेंट। और आने के बाद भी समझो, एक बार बच्चे आते हैं, हम मेरे सामने बैठते हैं अर्चना जी, और कहते हैं हम नहीं बंद करेंगे, आप कुछ भी करो, हम कहते कोई बात नहीं, तुम आते रहना यार, बोलते आपने, आप क्यों ऐसे बोलते हो, मैं तो बनने कर, मतलब आते रहो, देन व्हाट वी डू, वी ट्राई आवर बेस्ट टू टेक हिम एंड टॉक अबाउट अदर थिंग्स व्हिच ही लाइक, एंड समटाइम्स ऑल द हिडन, बहुत छुपी जो प्रॉब्लम्स हैं उनके गुण बाहर आते हैं जो वो भूल गए हैं। एंड व्हेन वी टॉक अबाउट म्यूजिक एंड व्हाट ही लाइक्स, आई स्टिल रिमेंबर दिस गर्ल हु वाज ड्रिंकिंग मलकम एंड देन शी स्टार्टेड टेकिंग वीडन, मलकम के बारे में बात किया तो आंखों में चमक, चेहरे में लाली, and so exploring the goods, the positives, and then slowly entering into that thing. Hai to 7 din le jana, 5 din lena hai, 2 din chhod dena, break lena, aise ek bar sambandh baith gaya wo psychology psychiatric se, because addiction ko solve karne ke liye relationship and rapport is the most absolute. The child will need to open up to someone whom he or she trusts. That is very, very important. Sir, आपसे ये पूछना चाहूंगी कि ये जो हम बात कर रहे हैं substance abuse addictions की, यानी चरस, गांजा, मारियोना, वीड, alcohol, tobacco, ये सब जो हम substance abuse चीजें लेकर जो addictions किया जाता है, सोशल मीडिया पहले भी थोड़ा तकलीफ दे था पेरेंट्स के लिए, यानी स्क्रीन टाइम बहुत ज्यादा होता था, स्क्रीन टाइम के बारे में बहुत चर्चा होती थी, लेकिन जब से कोविड आया तो स्क्रीन टाइम जैसे पेरेंट्स का भी देना हो गया बच्चों को, क्योंकि करने के लिए उस वक्त और कुछ भी नहीं था। सो कोविड ने जैसे एक पैंडेमिक लाया, उस तरह से दूसरा पैंडेमिक लाया है सोशल मीडिया एडिक्शंस का, मोबाइल एडिक्शंस का, गेमिंग एडिक्शंस का। सो आप ये चीजों के बारे में कुछ आप विल यू थ्रो सम लाइट की। एब्सोल्युटली एब्सोल्युटली। तो फिर से मैं ये दोहराता हूं बिफोर आई आंसर अर्चना क्वेश्चन, कि वीड और हैश is dangerous for the brain. It is not cool. मैं decriminalization का विरुद्ध हूँ, क्योंकि अपना context stress है, globalization का context है, और बार बार कहता हूँ it is not cool. It is cool to join the army. It is cool to run a marathon. It is cool to exercise. It is cool to do a lot of other things. तो ये screen time addiction, school start होने के बाद 6 घंटा तो बंद हो जाएगा, 6 घंटा तो बंद हो जाएगा। तो बहुत बहुत सारे बच्चे एक बार स्कूल कॉलेज स्टार्ट होने के बाद उनका 50-50% किड्स विल डू वेल एंड दे विल डू रियली वेरी वेल, देयर इज नथिंग टू वरी, एंड दैट आई थिंक इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट एट दिस पॉइंट ऑफ टाइम। अ फ्रेंड साबिर सेज माय ब्रदर स्मोक्स गांजा
आई वुड से यू प्लीज गो टू अ नियरबाय साइकोलॉजिस्ट इवन इफ ही इज नॉट विलिंग टू. आप जाइए, बातें करते करते कुछ ना कुछ उपाय मिलेगा एंड वी कैन स्टार्ट द प्रोसेस कैन स्टार्ट एंड दैट्स समथिंग व्हिच इज वेरी इंपॉर्टेंट. Tanisha is saying why children entering the teenage change their behavior. Normal यार, मुच्छी जब आती है, आवाज जब बदलता है, फिगर जब होता है सेट, तो the girl wants to become a woman and the boy wants to become a man and they oppose because they're asserting their identity. So screen का ऐसा है अर्चना जी, स्कूल स्टार्ट होने के बाद बहुत फर्क पड़ सकता है. नंबर टू, स्कूल स्टार्ट होने के बाद एक्टिविटीज यदि शुरू हुआ, assignments और खेल कूद का, उसका भी बहुत फर्क पड़ता है. और यदि ऐसे लगा कि 15-15 घंटे मेरे बच्चे स्क्रीन पे होते हैं तो चर्चा करने कोई फायदा नहीं. ऐसे समय पर एडिक्शन, जैसे कोकेन का एडिक्शन है, वही चेंजेस ब्रेन में होती है जब जब स्क्रीन का एडिक्शन होता है, तब आप अकेले मदद नहीं कर सकते. मैंने कहा ना, पूल पेरेंटिंग, आर्टिफिशियल ज्वाइंट फैमिली, आप अकेले मदद नहीं कर सकते. आर्टिफिशियल ज्वाइंट फैमिली हो सकता है या स्कूल के शिक्षक या टू सेपरेट द चाइल्ड फ्रॉम द गैजेट्स फॉर अ वीक विद व्हाटएवर मेथड यू कैन, बट डोंट हिट द चाइल्ड, डोंट बीट द चाइल्ड, डोंट फिजिकली असॉल्व द चाइल्ड, डोंट इमोशनली असॉल्व द चाइल्ड. बातें करते करते, डॉक्टर की मदद लेते लेते, दवाई चाहिए तो वो दवाई लेते लेते उसे ठीक करने का प्रयास कीजिए. ज्यादातर बच्चे स्कूल और कॉलेज स्टार्ट होने के बाद कम हो जाएंगे. पर गेम्स का एडिक्शन जो है वो, उसके लिए हम सेपरेट वर्कशॉप लेंगे, उसके लिए यहाँ नहीं बात करेंगे. पर एक बात है, कोविड का गुस्सा बच्चे को मत निकालिए, पगार कट होने का गुस्सा बच्चे को मत निकालिए, जॉब में तकलीफ है तो बच्चे को मत निकालिए. बॉसेस जो है वो एम्प्लॉयज के ऊपर आजकल निकालते हैं, सम ऑफ द ऑनलाइन वर्क इज वेरी ब्रूटल. और ये क्या होता है, खोखो गेम होता है गुस्सा का. ऊपर से आया परिवार पर गुस्सा, ऑफिस का, ऑफिस ने देखा बच्चे हमारे हैं उनके ऊपर गुस्सा, बच्चे जाकर अपने मित्रों के ऊपर, तो कहीं ना कहीं ब्रेक लाना. आपके बच्चे छोटे हैं, जल्दी से बिगड़ेंगे तो अभी वापस ला सकते हैं. तो जितने लोग आपके आसपास है जो आपके हितचिंतक है, उनका एडवाइस लेना, और साथ में जो गुरु घंटाल जो होते हैं, जो डॉक्टर अर्चना पाटे जैसे आपके आसपास के साइकेट्रिस्ट, आपके प्रीस्ट भी बहुत फायदादायक है. कभी कभी प्रीस्ट कहते हैं आस पास बंद करता बोला, जहां श्रद्धा है वहां उपाय निकलता है. जिस व्यक्ति के प्रति श्रद्धा है उनके बात सुनते हैं. कैसे ढूंढो यार, ऐसे मत सोचो तुम अमिताभ बच्चन हो, तुम लॉर्ड फ्रेंड हो, मैं सब कुछ कर सकता हूं. तो पिता ऐसे नहीं होता है, दादागिरी से बच्चे नहीं बदलते हैं, ये समझना जरूरी. Yes. So basically, with schools reopening, with the colleges reopening, अपने बच्चों को COVID appropriate behavior सिखाएं और अपने बच्चों को schools और colleges में जाने की permission दें. क्योंकि बच्चों को इतनी अनस्पेंट एनर्जी है, 2 साल बच्चे हैव बीन विदाउट सोशल इंटरैक्शंस. अपने लिए ठीक है, बड़ों के लिए शायद अपने लिए भी ठीक नहीं है. हम बड़े भी ये चीजों से कोप अप करने में हमें बहुत दिक्कत हुई थी. तो आप बच्चों का सोचिए, बच्चे बहुत छोटे हैं, उन्हें ये चीजें नहीं समझती है. उन्हें सोशल इंटरैक्शन, अपनी उम्र के बच्चों के साथ खेलना कूदना, अपनी एनर्जी स्पेंड करना, क्योंकि उनके अंदर बहुत ज्यादा एनर्जी भरी हुई है. सो उनको वह एनर्जी स्पेंड करने के लिए लगाएंगे तो शायद वो जो चीजें अभी हमको दिक्कत दे रही हैं वो चीजों से वो बाहर भी निकल पाएंगे. और अगर जैसे सर ने कहा कि 14-15 घंटे फिर भी अगर सोशल मीडिया के साथ बच्चे चिपके हुए रहते हैं तो इट इज टाइम टू सीक हेल्प. मदद लीजिए, मदद लेने में हिचकिचाइए मत. सर, नेक्स्ट क्वेश्चन इज, यू नो, फॉर कि पेरेंट्स को हम कैसे पेरेंट्स से पहचानना है कि शायद हमारे बच्चे कुछ गलत चीजों की तरफ चले गए हैं. पेरेंट्स किस तरह से अपने बच्चों के ऊपर थोड़ा विजिलेंस रख सकते हैं या थोड़े चौकन्ने रह सकते हैं कि हमारे बच्चों में हम क्या ढूंढें कि जिससे लगे कि शायद बच्चे कुछ गलत चीज कर रहे हैं. उसके पहले 2-3 प्रश्नों का उत्तर दूंगा अर्चना जी, इफ यू अलाउ मी. अभिषेक रायदास का कहना है कि सब जगह कुछ मिलता है. बिल्कुल सही, मैंने कहा कि अवेलेबिलिटी बहुत है. अवेलेबिलिटी को मारने के लिए संगठन में शक्ति है, संगठित होना बहुत आवश्यक है. साथ साथ में हमारी विद्यार्थिनी दिशा शक्ति पूछती है कि इज रीडिंग टू मच ऑफ बुक्स एन एडिक्शन. नॉट एट ऑल, यू आर लकी दैट यू एंजॉय रीडिंग. थोड़े मार्क्स कम मिले तो भी कोई बात नहीं, पढ़ते रहो यार. It will become a crutch. It will become your antidepressant across your life. It will become your mood lifter across your life. Absolutely. हमारी दोस्त इनाक्षी जो mental professional है, उनका है कहना कि addiction is a social medical business. बिल्कुल, addiction is everybody's business and not our business at all. और एक 1+5, मेरे दोस्त 1+5,
हाथ जोड़ता हूँ, आपने कहा कि आप ड्रग यूज कर रहे हो, मैं भी वन प्लस सेवन यूज करता हूँ, आपका ही फोन है और मुझे अच्छा लगता है वन प्लस। आज ही आप जो भी शहर में हो, अपने माता पिता को नहीं पता है या पिता है, तो सीधा जाकर एक साइकोलॉजिस्ट के शरण में समर्पित हो जाओ, एक साइकियाट्रिस्ट के शरण में समर्पित हो जाओ, या आपके मंदिर मस्जिद या आपके गुरुद्वारा में जाके माफी मांगो, कहूंगे आज से मुझे बदलना है, और यदि खुद बदले तो अच्छा है, नहीं बदले तो किसी का हेल्प ले लो, वन प्लस फाइव आपका नाम नहीं पता है, माफ करना। और एडिक्शन और गेमिंग बाद में करेंगे। हाँ, रिकॉर्डिंग बिल्कुल मिलेगा, अर्चना जी ने कहा इट विल कम ऑन यूट्यूब। हाँ, तो आपने प्रश्न पूछा कि कैसे आइडेंटिफाई करें। मैं, हम जब बच्चे थे तो हमारे माँ बाप ऐसे हम फक करते थे, ठीक है क्या स्मेल मिलेगा, कुछ साइंस है, अलग अलग एक्शन का अलग अलग साइंस है। आंख लाल होना, भूख कम ज्यादा होना, नींद कम ज्यादा होना, झूठ बोलना, लेट आना, मार्क्स कम आना, और बर्थडे पार्टी कहना और कहीं जाना, क्लासेस बिल्कुल बंद करना, वेट कम होना, और जेब में कुछ ऐसे पदार्थ मिलना, ऐसे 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 हरा पदार्थ, तो वो एडिक्शन का साइन है। ब्राउन शुगर या ओपियम एडिक्शन जो हमने बात नहीं किया उसके बारे में, नाक से पानी आना, कंपन होना, आंख लाल होना, बहुत गुस्सा आना, मारपीट करना, और एमडी में नाक से ब्लीडिंग होना, वेट कम होना, नाक से एक बहुत अच्छा केस मेरे पास आए थे, मैं बताता हूँ। तो एक पिता ने आके कहा मेरा बच्चा सुधर गया है, वो रात को सिद्धिविनायक मंदिर चल के जाता है। मैंने कहा सर वो आजकल वो रामदास स्वामी नहीं है जो चल के मंदिर जाते हैं, ये जरा आप उस पर ध्यान रखिए। तो मुझे उसे मिला ये, वो बच्चा बिल्कुल पतला हुआ था, चीक्स और संकन। मैंने सीधा पूछा बेटा व्हाइट पाउडर लेते हो ना, मेथ या मेफेड्राम? सीखा मैं दोनों लेता हूँ, मेरे माँ बाप को मत बताना, मैं छोड़ नहीं सकता हूँ, मैं बिल्कुल असहाय हूँ, मुझे हेल्प करना। मैंने सीधा उठा के उसको एडमिट किया, माँ बाप को बाजू में लेकर कहा वो असहाय है, हेल्पलेस है, और हम उसका इलाज करेंगे। इलाज विड्रॉल सिम्टम्स किया, हमने उसे गांव भेज दिया। ये गांव भेजना बहुत अच्छा होता है, गांव में क्या है, गांव जिनका जिनका गांव है, यहाँ पोस्ट लोगों का गांव नहीं। अर्चना जी आपका गांव किधर है मुझे पता नहीं पर गांव भेजना यूपी के गांव में क्या, गांव इकट्ठा होते हैं लोग और वहाँ एक्सेस कम रहता है, इवन इफ यू क्रेव यू डोंट गेट इट, एंड देयर आर फैमिली मेंबर्स हु आर विद यू। और ये गांव भेजने से लंबा ड्यूरेशन होने के बाद उसने एमडी और मैं उसने बंद किया। साथ साथ चोरी होना, अचानक कुछ माँ के गोल्ड गुल हो जाना, साथ साथ चक्कर आना, बेहोश होना, कान में आवाज आना, ऐसे बहुत सारे एनी चेंज इन बिहेवियर, मानसिक रोग हो सकता है या एडिक्शन हो सकता है, उसको ढूंढना आवश्यक है। और ऐसे कुछ गुस्सा जब होता है तो एक बात ध्यान रखना, आपका बच्चा खराब नहीं हुआ है, योर चाइल्ड इज नॉट बैड, ही इज सैड, और उस उम्र में बच्चों को बदल सकता है। और एक तीन बातें माँ बाप को समझना आवश्यक है, ये है आप दोनों एक ही पेज में होना चाहिए, और उसके लिए आपको अपना काउंसलिंग करने की आवश्यकता है, बच्चे को पूरा विश्वास करना कि आज ना कल वो मेरा बच्चा ठीक, 10 साल के बाद बच्चे अच्छे हुए, 3-4 साल के बाद बच्चे अच्छे हुए, पुलिस केस होने के बाद, अरेस्ट होने के बाद बच्चे अच्छे हुए, बच्चे खराब नहीं है, एवरी चाइल्ड कैन ट्रांसफॉर्मेशन कैन हैपन इन एवरी चाइल्ड, दैट इज द फेथ यू हैव टू हैव, एंड डोंट हैव द फेथ ओनली फॉर योर चाइल्ड, आपके नेबर के चाइल्ड को भी तकलीफ हो तो आपको मदद करना चाहिए। जो माँ बाप कम्युनिटी के बारे में सोचते हैं उनके बच्चे सफलता से अच्छी तरह से पलते हैं, जो माँ बाप अपने बच्चे के ही बारे में अपला एक कुल तम, मेरे पास आके कहते हैं मामची एक कुल एक कच है हमारे बच्चे, मैंने कहा तू एक कच एक ही करने को, मेरा क्या फॉल्ट है? अरे मेरा अकेला नहीं, मेरा मोहल्ले के बच्चे मेरा है, ये समझेंगे तो आपका भी बच्चा अच्छा पढ़ेगा। सर अगर पेरेंट्स, आपने जो बताए वो सिम्टम्स अगर पेरेंट्स को लगते हैं कि हैं, तो उन्होंने आगे क्या करना चाहिए, वो हाउ व्हाट नेक्स्ट स्टेप आर दे सपोज टू टेक? जी आपने बहुत तैयारी करके आया, बहुत अच्छा प्रश्न है। पहले तो शॉक लगता है पेरेंट्स को, माजा मुलगा मेरे में क्या कमी हुई है। हिंदुस्तानी पेरेंट्स ना बड़े खतरनाक होते हैं, वो इंट्रोस्पेक्शन ही अपना हिंदुस्तान का बहुत बड़ा एक कल्चर, बिकॉज वी आर अ लॉन्ग कल्चर ना, uninterrupted culture, only uninterrupted civilization is Indian civilization along with Chinese and others. जब जब सिविलाइजेशन लंबी होती है ना,
सिविलाइजेशन इराक की उम्र लंबी होती है तो इंट्रोस्पेक्शन ज्यादा होता है, वो अपने आप को ब्लेम करते हैं, मैंने पेरेंटिंग सही नहीं किया, शायद मैं वो 2 साल का था, 1 साल में जॉब किया था उस पर ध्यान नहीं दिया, ये सभी प्रश्न आने दो जितना हो सके आने दो। माँ बाप एक एक दूसरे के साथ बात करते हैं, कभी कभी पिताजी कहते हैं तुमने जिंदगी में क्या किया मेरी बीबी, मैं तो काम करता रहा आप लोगों के लिए रात भर दिन रात मेहनत करके पसीना, और तुम एक बच्चे को नहीं संभाल पाए। माँ को कहती है माँ हस्बैंड को कहता है तुम सिर्फ अपना काम ही देखो, बच्चों के साथ कोई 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 टाइम मत स्पेंड करो, टीवी देखो सिर्फ न्यूज देखो, ये झगड़ा जो है इसे ये शुरू होता है, बाद में गम होता है, शॉक, ग्रीफ, ग्रीफ यार ये क्या हुआ यार, ये दिस इज नॉट व्हाट आई एक्सपेक्टेड, ये मेरा स्क्रिप्ट नहीं था, ये मेरा जिंदगी का प्लान नहीं था, ये मेरा जिंदगी की अपेक्षा ही नहीं थी, और ये सब भावनाओं विचारों को अनुभव करना अर्चना जी बहुत आवश्यक है। और जब आप अनुभव करते हैं, जब आप अनुभव करते हैं तो एक बात याद रखना, मतभेद रहेगा पर मन भेद मत करो, मतभेद में कोई दिक्कत नहीं, और सब मतभेदों के साथ आपका दौड़ आपके स्वामी जी के पास या आपके नजदीकी साइकोलॉजिस्ट के पास जाके पूरा मतभेद का और विचारों का भंडार को उनके चरणों पर रखो, उनके चरणों पर आप जब रखोगे तो आपके दिमाग में क्लैरिटी आएगी, आपके फैमिली में जो क्लोज है, एक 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 आदमी ने कहा मुझे, मेरा भाई मेरे से बहुत क्लोज है, मैं उसे बताऊंगा, औरत ने कहा मत बताओ, मैंने कहा बताओ, शर्म हटाओ, मदद मांगो, किल शेम सीख हेल्प, शर्म से घर बर्बाद होते हैं, शर्म से बच्चे बर्बाद होते हैं, क्योंकि आप छुपाते हैं जिंदगी भर, नहीं मेरा बहुत बड़ा रेस्टोरेंट है, सबको पता चला तो कैसे सोचेंगे, मैं जिंदगी में सक्सेसफुल था, मैं वाइस प्रेसिडेंट था, सीईओ तक अपना धंधा शुरू किया, मेरा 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 रेपुटेशन राज नहीं आना चाहिए। अरे यार तुम कुछ चीजों में अच्छे हो, सब चीजों में अच्छे होने की आवश्यकता नहीं, और संभव भी नहीं है, तो शर्म छोड़ो, मदद मांगो, और उस हिसाब से जाके सीधा जाके कहो बच्चों, बच्चा आया तो ठीक है, नहीं आया तो कोई दिक्कत नहीं, और आप जाके 3 गलतियां मत करो, 1 गलती डॉक्टर इसको जरा बोलो ना, मेरा सुनता नहीं, तुम सुनाओ ना, अरे हम लोग तुम्हारे स्क्रिप्ट नहीं यूज करते हैं, हमारे हमारे जहन से हमारे जुबान से तुम्हारे स्क्रिप्ट आएगा तो हमारे में तुम्हारे में फर्क क्या है, द चिल्ड्रन हैव टू लिसन टू समबडी अदर। मैं एक बात सभी को कहता अर्चना, ही इज अ गुड बॉय, शी इज अ गुड गर्ल, शी हैज द गुड कोर, I can see honesty in him and honesty in her. He is helpless. और ये मेरा genuine विश्वास है. It is not made up. It is not superficial. It is not coming from my vocal cord. It comes from my heart and my brain. Because I believe every child is beautiful. ये मेरा विश्वास है. Every human being is beautiful. और वो बच्चा वो हिल जाता है. आज तक उसको गाली सुना है. बदतमीजी से पेश आए माँ बाप और ये डॉक्टर कुछ अलग कहते हैं. मैं कहता हूँ yes. और तब वो मेरे पास आने की इच्छा फिर से प्रकट करता है। हाँ कुछ बच्चे नहीं आते सर, और माँ बाप को हाथ जोड़कर बहुत करता हूँ कि उसको गाली मत दीजिए, ये जैसे मलेरिया टीबी है वैसे प्रॉब्लम है, इंटरनेशनल क्लासिफिकेशन ऑफ डिजीजेस वर्ल्ड ऑर्गेनाइजेशन, ये प्रॉब्लम है, DSM-5 डायग्नोस्टिक स्टैटिस्टिकल मैनुअल ऑफ अमेरिकन साइकियाट्रिक एसोसिएशन, ये प्रॉब्लम है जिसका इलाज होना चाहिए। और जब हम चेंज करते खराब से बीमार, फ्रॉम बैड टू सैड, From indiscipline to inappropriate behavior, अपना यहाँ का सॉफ्टवेयर चेंज होता है, सॉफ्टवेयर चेंज होता है तब सहानुभूति करुणा और इलाज इलाज स्टार्ट होती है। और यदि बच्चे अर्चना जी, यदि बच्चे नहीं इलाज के लिए होते हैं राजी, कुछ बच्चे 6-6 महीना नहीं आते हैं, तो अलग अलग उपाय है जो आपके साइकोलॉजिस्ट साइकियाट्रिस्ट टीचर प्रिंसिपल, और एक एक बार मैंने देखा अर्चना जी अच्छे शिक्षक, कसम खाता हूँ अच्छे शिक्षक घर जाके बच्चों को मनाते हैं, उससे कुछ एक्स्ट्रा उनको इंक्रीमेंट नहीं मिलता है, उसको उनका एरियर्स नहीं मिलता है, 7th पे कमीशन शायद मिलता भी नहीं होगा, दे मे बी कॉन्ट्रैक्ट टीचर, बट दिल में वो जो जुनून है कि मेरा काम सिर्फ ज्योग्राफी हिस्ट्री पढ़ाने का नहीं, मेरा काम है यदि मैं उसके घर पे गया तो बच्चा इतना खुश हो जाता है, टीचर मेरे घर पे आई, इस खुशी से वो बदलते हैं। एक उपाय मैंने किया अर्चना जी इन टीनेजर्स, मुझे आज भी याद है, एक 12th का बेटा था, दारू पीता था, ड्रग्स लेता था, बाबा को धक्के मार के ऊंचा था, धक्के मार के अली बाग जाके ड्रग्स लेता था, बहुत हाथ किसी के हाथ में नहीं है, 12वीं में था, मैंने कहा मेरे यहाँ इंटर्नशिप करो,
360 degrees चेंज, इंटर्नशिप करो। वो कहने लगा डॉक्टर हरीश शेट्टी ने मुझे मेरे यहाँ इंटर्नशिप करवा के मुझे बहुत बड़ी बात कही। आज वो बच्चा एमफिल साइकोलॉजी कर रहा है रायपुर में, मास्टर्स करने के बाद, बैचलर्स करने के बाद आर्ट्स में, मास्टर्स इन साइकोलॉजी करने के बाद आज एमफिल कर रहा है। कभी कभी यू हैव टू थ्रो द गूगली। अर्चना जी आप भी एक बार, आपके यहाँ कोई ऐसे आएंगे ना बच्चे इन योर हॉस्पिटल, उनको यार यू सिट विद मी and help me in my clinic. They may not be able to help you in the medical work, but the association and the energy of Archana, when it percolates the entire room and it goes to him, he feels acknowledged, he feels proud, he feels wanted, he feels understood, he feels accepted. Unconditional acceptance is not about words, it's about practice. I've done that to many children. Many have succeeded, a couple of them dropped out, but I have done that. Not that I have succeeded in every case, but when you treat the most difficult patients, when you treat 10, at least 5 change, 5 don't change. But if you don't touch the 10, you don't get the 5. So कभी-कभी googly डालना भी बहुत आवश्यक है। और साथ-साथ में आखिर में एक बताता हूँ, यदि आप हमारा इलाज के लिए नहीं आएंगे, तो कभी-कभी आपके घर के प्रीस्ट, जिनके जिनके पैरों पर वो सत्यनारायण पूजा किया है, जिनको जो आपके घर में आते हैं और जो आपको उसको देखकर बच्चे को अच्छा लगता है, ऐसे व्यक्ति प्रीस्ट हो सकते हैं, कोई भी हो सकता है, कभी कभी उनकी भी बात सुनकर वो सुनते हैं। एडिक्शन में रैपो और रिलेशनशिप, मेंटल इलनेस में इलाज, एडिक्शन में रैपो और रिलेशनशिप से अचानक चेंज होते। स्वाध्याय परिवार ने इतना अच्छा काम किया, अर्चना जी स्वामीनारायण संस्थान इतना अच्छा किया, कई चर्च संस्थान इतना अच्छा किया। एक पूना के रास्ते में एक डोंगर पर एक गुरु है, लोग ऊपर तक जाते हैं और वो कुछ आपको देता है, अचानक रोग उसको बंद करते हैं। तो ऐसे काफी लोग हैं। डॉक्टर राजेंद्र ने हाथ ऊपर किया था, मैं अभी उसे नहीं देखता हूँ। सर वील इनवाइट एवरीवन फॉर द क्वेश्चन आंसर्स टुवर्ड्स द एंड, वील जस्ट फिनिश विद द कन्वर्सेशन। या माय फर्स्ट, बिफोर वी प्रोसीड फर्दर, श्रेयस करडवे, जयेश काहीजे, जयेश पाठक, यश भोसले, हितेश जाधव, वी आर गेटिंग वेरी इनअप्रोप्रिएट क्वेश्चंस फ्रॉम ऑल ऑफ यू, सो आई विल रिक्वेस्ट ऑल ऑफ यू टू प्लीज हैव सम डेकोरम इन दिस सेशन, एंड इफ यू आर नॉट इंटरेस्टेड स्टॉप क्रिएटिंग केओस एंड प्लीज लीव द सेशन इमीडिएटली। ओके सर, माय नेक्स्ट क्वेश्चन टू यू इज दैट, अगर ये एडिक्शंस लगे कि एडिक्शंस हैं, तो उसे डायग्नोस करने के लिए कुछ कुछ टेस्ट्स अवेलेबल हैं कि जिससे हम ये एडिक्शंस पहचान सकते हैं? बिल्कुल, 9 ड्रग पैनल, 11 ड्रग पैनल और इंडिविजुअल टेस्ट इन यूरिन एंड ब्लड, ये क्वालिटेटिव और क्वांटिटेटिव टेस्ट बिल्कुल हो सकता है। मेफेड्रोन के लिए शायद अभी तक सब जगह वो टेस्ट नहीं है, बट कुछ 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 जगह है। तो यूरिन सैंपल में फॉर कैनबीस इरेगुलर यूज में 15 दिन पहले भी लिया तो वो पता चलता है, और रेगुलर यूज में 30 दिन पहले भी लिया तो पता चलता है और इम्प्रूवमेंट। और जब इलाज में हम एडवाइस करते हैं बच्चों को भी, तुम 15 दिन में करो टेस्ट, ताकि आपके जहन में भी होगा कि आई शुड नॉट डू इट, and that is something very important. Opium, benzodiazepines, opiates and meth, ye bhi aata hai test mein, cocaine bhi aata hai, but that comes in a for a very short time. Secondly, clinical history taking, physical examination and mental status examination, jo psychiatrist karte hain aur jo physician karte hain, jo pediatrician karte hain, usse bhi bilkul pata chalta hai. Injection marks, abhi aapko kya batau, ek naya drug hai jo मसल बिल्डिंग वाले लोग इंजेक्शन से बिल्कुल लेते हैं, उसको मेफेड्रिन कहते हैं। आपने किया होगा यूज अर्चना जी आपके आईसीयू में मेफेड्रिन, वो जोरदार एक्सरसाइज करने के लिए वो लेते हैं। कुछ साल पहले केस रिपोर्ट्स थी, मैं इस साल 8 बच्चों को मैं मिला जो मसल बिल्डिंग करने के लिए वो प्रोटीन लेते हैं, पर लंबा एक्सरसाइज के लिए लेते हैं मेफेड्रिन। बहुत डेंजरस है, हार्ट बंद हो सकता है, आप मर सकते हैं, ये भी एक ड्रग है। तो ये इंजेक्शन मार्क्स ये भी बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है फॉर डायग्नोसिस। सर माय नेक्स्ट क्वेश्चन टू यू इज दैट, नाउ देयर आर 2-3 थिंग्स व्हिच आर प्रोबेबली आउट ऑफ दिस सर, सिंस अगेन एज आई सेड दैट दिस वन आर्यन खान केस इज प्रेजेंटली टू मच इनटू द न्यूज़पेपर्स व्हाट वी आर सीइंग, सो आर देयर एनी लॉज अगेंस्ट यूज ऑफ दीस सब्सटेंसेस इन इंडिया? Can we please talk about that? Absolutely. A user should be treated compassionately. He is ill. NDPS Act में उसे उसे इलाज के लिए NDPS कहता है कि उसको इलाज करो,
और उस इलाज से अच्छे होके हो सकते हैं। तो जो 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 यूजर है उसको एनडीपीएस एक्ट बड़ी सहानुभूति से, एनडीपीएस एक्ट बोलकर एक एक्ट, पर जो जो कॉन्स्पिरेसी और जो प्रोक्योरमेंट उसमें भी देर आर सर्टन वेटेज विच इज गिवन टू द अमाउंट ऑफ ड्रग्स यू हैव फॉर विच यू विल बी पनिश्ड इन एनडीपीएस एक्ट। मेरा एक ही मत है, जो भी खान हो या शेट्टी हो या पाटे हो, यूजर को इलाज और सहानुभूति और करुणा। और ऐसा है ना, मैं सेवादान डी एडिक्शन सेंटर में काम किया 15 साल, वहां जो फाउंडर है मिस्टर रसल पिंटो, 17 बार वो एडमिट हुए, 18th टाइम पे वो क्लीन होके उन्होंने अपना संस्था स्टार्ट किया। तो कभी कभी लंबा इलाज से भी ये होता है। तो एनडीपीएस एक्ट इज एन एक्ट, बहुत स्ट्रिक्ट एक्ट है, एंड इफ यू रियली ट्रैफिक एंड इफ द अमाउंट इज बिग देन यू कैन बी जेल फॉर अ वेरी लॉन्ग टाइम एंड डेथ सेंटेंस ऑल्सो पार्ट ऑफ द एनडीपीएस एक्ट। बट कन्विक्शन रेट्स आर वेरी फ्यू बिकॉज इट रिक्वायर्स अ लॉट ऑफ एफर्ट टू रियली गेट एविडेंस एंड कन्विक्ट। एंड लिता चेड्डा पूछती है अर्चना, availability is easy with peddlers when the kid goes to college. So ऐसा है कि unaware of these kinds of peddlers, how does one identify? ना peddlers के पीछे मत जा, वो सरकार का काम है। कुछ समय पहले हमारे यहाँ के पुलिस जाकर कॉलेजों में वो भाषण दे देते थे, अच्छी बात है, मुझे अच्छा लगता है, उन्हें भी अच्छा लगता है। पर एक बात है, भाषण कॉलेज में अवेयरनेस करना हमारा काम है, availability कम करना आपका काम है। availability कम कीजिए वो अच्छा रहेगा। बहुत सारे ऑफिसर्स मुझे पता है उन्होंने इंडिविजुअली कुछ बच्चों को इसमें से बाहर निकाला, इंडिविजुअली मेहनत बिल्कुल करके। और मिसेस चड्डा, आपको पेडर्स के पीछे बिल्कुल मत जाना, आप आपके इमोशनल डिफेंस सिस्टम्स आपके बच्चों में बनाए, इमोशनल डिफेंस सिस्टम्स। जैसे BSF इज देयर ऑन द बॉर्डर ऑफ पाकिस्तान और चाइना और इवन बांग्लादेश एंड बर्मा, you build borders in your mind, softness in your mind, so that kids remain away, and if they take, they'll come and share with you. Absolutely. Sir, again, one more question which is very relevant I would like to ask is, what are rape drugs? I mean, there is something rape called as use of rape drugs. Old drugs are, in rave parties, you use hallucinogens and stimulants. You use cocaine, you use MDMA, you use ecstasy, you use MD, you use LSD. Rave parties have been happening for a long time. मैं जब बच्चा था तो एक industrialist के बच्चे बहुत famous थे, वो rave parties उस समय करते थे organize। बाद में मड आइलैंड में, गोवा में ये सब होते थे, अभी घर घरों में होती है। और इस parties में हर एक section के लोग वहाँ है। गरीब जो है वो रेव पार्टी बिल्डिंग के कॉर्नर में या एक ग्राउंड के कॉर्नर में होते हैं, या बर्थडे के समय कहते हैं, उसको पैसा लगता है। तो रेव पार्टीज आर वेयर हैलुसिनोजेंस आर यूज्ड एंड स्टिमुलेंट्स आर यूज्ड। Absolutely. Sir, with this, I think you have covered majority of the things. Now we come to a very, very important session, is how do we tackle this problem which we see in schools, we see as parents. So how do we work on this issue? One, as you know, in the school premises or with the school children. Second, as parents, what would you like to tell the parents? What should be their role in trying to prevent this menace or work with it? Absolutely. I will just spend one or two minutes on opium and alcohol, and then we will go to the right, sir. Opium ka pod dekho aisa hota hai, dekho ye white hai na, wo usko opium extract bolte hain. Ye temperate climates mein hote hain. Ye gareeb log jo hai doda seed ko pani mein dal ke pani peete hain. Jo rich hai wo अफीम या ये खाते हीरोइन। ये अफीम जो है अरब के समय आया था, उसके इफेक्ट्स यूफोरिया होती है, माउथ सूखता है, श्वास लेने में दिक्कत होती है, कोमा भी एक एक बार होता है, और डेथ भी बिल्कुल हो सकता है। ओपियोइड यूज इन इंडिया इज 2.1%, थ्री टाइम्स मोर देन द एवरेज इन द वर्ल्ड। देयर आर 2.3 crore यूजर्स, 77 lakh प्रॉब्लम्स, 28 lakh आर डिपेंडेंट। एंड मेल्स में बहुत बहुत ज्यादा है, फीमेल्स में बहुत कम है, और बच्चों में 1.8% है, एंड अबव 18 एडल्ट्स में 2.1% है। तो ओपियम से बहुत सारी मेडिसिन आते हैं, जैसे कुछ एनेस्थीसिया के एजेंट्स, पेन किलर्स, मॉर्फी हीरोइन, मॉर्फिन,
ये जो ड्रग है, ब्यूप्रेनॉर्फिन ये जो ड्रग है, नाल्ट्रेक्सॉन ये जो ड्रग है, कोडीन आपके कफ मिक्सचर में कोडीन है उसको पाते हैं, इट इज यूज्ड एज दैट एंड इट इज एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट। यूपी में इलाज की बहुत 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 ज्यादा आवश्यकता है और महाराष्ट्र में कम, और ये ड्रग्स नॉर्थ ईस्ट में बहुत ज्यादा यूज हुआ है, और ओपियम यू कैन बी स्मोक एंड हीरोइन पीपल इंजेक्ट एक्सेट्रा एक्सेट्रा, और ब्राउन शुगर यानी वो जो है ना हीरोइन, वो उसका जो ब्राउन जो पार्ट है उसको मिक्स करते हैं वाइट को, उसको बनाते हैं सस्ता। उसके साथ साथ मुझे एक बात और, ऐसे दे स्मोक इन दिस मैनर एंड उसके फ्यूम्स, उसको बोलते हैं चेजिंग द फ्यूम्स, इसके लिए ब्राउन शुगर इज ऑलवेज चेज। देवऋषि कपूर प्लीज स्टॉप एनोटेटिंग, देवऋषि कपूर प्लीज स्टॉप एनोटेटिंग। और एक बात है, मुझे जरा दो मिनट अल्कोहल के बारे में बात करते हैं, कोई बात नहीं, ऐसे बच्चे होते हैं वो कल दे विल चेंज। आई विश देवऋषि ऑल दैट गुड लक फॉर योर फ्यूचर एंड होप यू अंडरस्टैंड दिस एंड हेल्प एवरीबॉडी। MDMA ने कहा वाइट पाउडर एक्सटेसी जो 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 स्ट्रीट में मिलती है, और उसके उसमें हार्ट अटैक आ सकती है, मेमोरी खराब हो सकती है, और किडनी भी फेल हो सकती है, कोमा और डेथ, और ब्रेन हिमोरेज भी होता है वाइट पाउडर के। ए मोटिवेशनल सिंड्रोम इज वेरी कॉमन आफ्टर फेस्ट, कुछ मोटिवेशन ही नहीं, यू बिकम डेड, यू डोंट फील एनीथिंग, एंड दैट इज वेरी कॉमन अमंग द यूथ। प्रॉब्लम्स इन मेमोरी बहुत होता है। ओह माय गुडनेस। कोई बात नहीं, हमारा फोकस क्लियर है अर्चना जी। एंगर एंड वायलेंस ये भी होता है, और मूड चेंज भी होता है, एंड बोर्ड किड्स आल्सो टेक अ लॉट ऑफ ड्रग्स, हैविंग नथिंग, मुझे कुछ नहीं करना है, आइडेंटिटी नहीं है मेरा। टेंस एंग्शियस किड्स आल्सो टेक सब्सटेंस, व्हिच इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर अस टू अंडरस्टैंड। और आई वांट टू बी वेरी डिफरेंट, आई वांट टू बी अ रिबेल, आई हैव डिप्रेशन, इन लोग भी लेते हैं ट्रूएंसी, मुझे मस्ती करना है। रेस्टलेस चाइल्ड, वेरी इंपल्सिव चाइल्ड आल्सो टेक्स इट, वेरी डिफिकल्ट स्टडीज जिसको होते हैं वो जाके लेते हैं, पेरेंट्स के साथ नहीं बनता है वो जाके लेते हैं, पेरेंट्स खुद जब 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 लेते हैं तब वो लेते हैं। गरीबी का और इसका साथ बहुत बड़ा संबंध है, बहुत बड़ा कनेक्शन है, जिंदगी में कोई अर्थ नहीं उसका भी, वो भी है कारण। अल्कोहल के मिक्स में बताता हूँ, उसके बाद मुझे अर्चना जी ने जो पूछा उसके बारे में बात करता हूँ। अलका आई वॉन्ट वाटर, अल्कोहल से कोल्ड और कफ क्योर नहीं होता है भैया, ब्रांडी पियो यहाँ से कोल्ड चला जाएगा, ब्रांडी से कोल्ड नहीं चला जाता है। और मेक मी अ स्टिफ ड्रिंक, आई हैव कोल्ड, नहीं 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 बाबा नहीं, ड्रिंकिंग विद डैड इज आल्सो बैड, अल्कोहल से एपिटाइट नहीं इंप्रूव होती है, ये भी गलत फहमी है, एसिडिटी होती है अल्कोहल से, ये भी इंप्रूव नहीं होता है। शेक्सपियर ने कहा था इट एनहांसेस द परफॉर्मेंस, इट एनहांसेस the desire and take it away the performance. Hamari pharmacology book Satoskar mein ye sentence tha Chana ji, aapko yaad hai to? Yes sir. Or improves weight, no, empty calories, it will not build your muscle, again it's a myth. Alcohol se neend nahi aati hai, sleep cycle bada disturb hota hai, jo road pe soye hote hai na, they are comatose, alcohol se sleep cycle bada disturb hota hai, sleep rhythm is disturbed. और अल्कोहल से एंग्जाइटी कम होती है, नहीं मामूली कम होती है, और बाद में फिर से इंक्रीज होती है, टेम्परली कम होती है डर। अल्कोहल इज गुड फॉर हार्ट पेशेंट्स, नॉट एट ऑल, कोई बात नहीं अर्चना जी, कोई बात नहीं, अल्कोहल इज वन सेकंड सर, फ्रॉम योर एंड यू विल हैव टू डिसेबल एनोटेशंस बिकॉज़ आई हैव ऑलरेडी डन इट, यू विल हैव टू डू इट फ्रॉम योर एंड आल्सो, व्हेन यू क्लिक ऑन द स्क्रीन शेयर देयर आर थ्री डॉट्स ओवर देयर, जस्ट क्लिक ऑन दैट, थ्री डॉट्स ऑन द स्क्रीन शेयर, yeah, on the screen share you'll see three dots, just please click on disable annotations. Okay, ठीक है, so ऐसा है, ये होली स्पिरिट नहीं है, वो कोलेस्ट्रॉल डिसॉल्व होता है, वो एक था ना वो वाइन का वो स्टडी, वो इट वॉज फंडेड बाय वाइन ब्रूवरीज। तो ये ऐसी बात है, तो स्कूल में क्या होना चाहिए, बहुत अच्छा प्रश्न पूछा आपने। स्कूल में ऐसा है कि सबसे बड़ी बात है कि स्कूल में ड्रग पॉलिसी है क्या, हमारे स्कूल में, SM शेट्टी स्कूल में है, यदि चाहिए तो हम शेयर करेंगे अर्चना जी से,
Asana can share in the YouTube link so that yes, absolutely. You can all watch in my school Assumption where we run a counseling center. Fatima and Natasha and Radhika and so many others are there. And my chairman, Mr. B.A. Shetty, B.R. Shetty. Drug policy, yani kya? Yadi aapko pata chala ki koi drug le raha hai, to aapka school kya karegi? हम उस बच्चे को इलाज के लिए भेजेंगे, हम बच्चे को टाकेंगे नहीं, फेंकेंगे नहीं। जैसे मैंने पिछले बार कहा था, बच्चे को चार चीज चाहिए, इमोशनल सेफ्टी। हम कैसे भी करके रिपेयर करेंगे बच्चों को। अपना स्कूल, अपना घर, ये गैरेज है जहाँ करेक्शनल चेंजेस होते हैं बच्चों में। हम फेंकेंगे नहीं, बोला घर आ तुम पढ़ो दे डर में, घर से निकाल दो। अरे घर से क्या निकालोगे तुम, घर उसका है। नंबर दो, विश्वास, रिस्पेक्ट और प्यार। तो वो पॉलिसी में सबसे इम्पोर्टेंट ये है, we will try and help the children get treated and taken care of, and that is number one. Number two, we will keep in touch with all agencies of drugs around so that we can send them for help. We'll keep in touch with Juvenile Justice Act empowered child welfare committee. They are also very helpful when it comes to caring for the child health and protection and children who are in conflict with law. We'll keep in touch with the local police station, which is very, very important, not only for admissions in the school, but for events like this. We'll also have children buddies in our class, eyes and ears, who can come and tell us, and we can anticipate that this is going to happen to this child is not coming to school because he's taking drugs. Five is number, very important, is we'll have a very strong PTA, whose members are also trained as mental health soldiers, so that they can do emotional crisis counseling, emotional first aid, to our parents. I will not, as a principal, I will not take everything on my shoulders. I will not act as a secret agent. There are so many schools. Ampara school ka policy, hum apne bachchon ke bare mein kisi ko nahi batate. Kai ko? Apna school community ka ek bhag hai, hum community ke sath sampark karte hain. Hamare bachchon ko drug addiction day ke din ya kabhi din hum awareness programs ke liye community mein bhejenge. Hum unke software bachpan se develop karenge taki zindagi bhar ka wo memory ho jaye. हम अपने स्कूल सिर्फ हमारे बच्चों के लिए नहीं, हमारी कम्युनिटी के लिए है। हमारे स्कूल के बाजू में जो स्लम है, वहां जाके हम प्रवास करेंगे, कुछ शिक्षक ये समस्या के बारे में देखें, कुछ है तो उन बच्चों को मदद करेंगे। सिर्फ फाउंडेशन डे पे खर्चा करना, सिर्फ एनुअल डे पे लाखों रुपए खर्चा करने से समाज के लिए उपयोगी ऐसा कुछ काम करेंगे। और आखिर में हम बच्चों को स्कूल से नहीं निकालेंगे। कुछ प्रिंसिपल डर के सीधा मैनेजमेंट के पास जाते हैं। मैनेजमेंट बोलते हैं, हमारा स्कूल का नाम नहीं खराब होना चाहिए, नाम खराब हुआ तो एडमिशन नहीं मिलेगा, पैसा नहीं मिलेगा, स्कूल नहीं रखे। अरे अच्छे काम के लिए, साधारण काम के लिए दुनिया में सब लोग पैदा हुए। अच्छे काम के लिए डॉक्टर, स्कूल टीचर पैदा हुए। टेक द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द कम्युनिटी ऑन योर शोल्डर्स, टेल द एनहांस द मैनेजमेंट। जो प्रिंसिपल मैनेजमेंट को समझाती है, हम बच्चों को सुधारने के लिए पैदा हुए, हम हमारा स्कूल करेक्शनल होम है, ये सिर्फ ज्योग्राफी हिस्ट्री का ये नहीं है तो ट्रांजैक्ट बुक्स। तो ये ड्रग पॉलिसी, मेंटल हेल्थ पॉलिसी, ये दोनों होना जरूरी। हम अपने स्कूल नजदीकी साइकेट्रिस्ट के साथ संपर्क रखेंगे, साइकेट्रिक सोसाइटी जो है उस शहर का, उस गांव का, उसके साथ संपर्क रखेंगे, और अन्य अन्य समाज के जो प्रमुख लोग हैं जो हमें मदद कर सकते हैं। और मदद दो ही चीज, बच्चों को स्वस्थ रखना, बच्चों को मेंटली स्वस्थ रखना, ड्रग्स से दूर रखना, और नंबर फोर, कोई हादसा हुआ तो उसको रिपेयर करना। एब्सोल्युटली, जिस वक्त मुझे लगता है सर, इस चीज को भी हम जैसे ट्रीटिंग ऑफ डायबिटीज, ट्रीटिंग ऑफ हाइपरटेंशन, उस तरीके से, उस सहज तरीके से इसे हम लेने लगेंगे, शायद उस वक्त इसके साथ एसोसिएटेड जो स्टिग्मा है, जो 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 स्कूल्स के साथ आता है, वो शायद निकल जाए कि हर बच्चे को मदद की जरूरत है। अगर कोई बच्चा इस चीजों में फंसता है तो उसे मदद की जरूरत है, ये एहसास जब हम ला पाएंगे, शायद उस वक्त हम ये चीजों को ज्यादा इजीली हैंडल कर पाएंगे। लेकिन उससे भी ज्यादा जरूरत है अवेयरनेस क्रिएट करने की, क्योंकि एज सर राइटली सेड इन द बिगिनिंग, कि जिसके अंदर अवेयरनेस है, जो ये चीजों के बारे में जानता है, जो ये चीजों के दुष्परिणाम के बारे में जानता है, या जो बच्चा ये अगर ऐसी चीजें या ऐसी लालच अगर सामने आती है तो उस वक्त उसके बारे में ना बोलना अगर जानता है, तो शायद ये बच्चों को हम पहले से ही ये चीजों से दूर रख सकेंगे। सो फर्स्ट पार्ट इज द प्रिवेंशन, एंड देन कम्स द सेकंड पार्ट इज ऑफ आइडेंटिफिकेशन, रिकॉग्निशन, एंड देन द ट्रीटमेंट। सो सर, रिगार्डिंग द प्रिवेंशन पार्ट, यू हैव सेड वेरी ब्यूटिफुली, बट वुड यू लाइक टू एड सम मोर पॉइंटर्स रिगार्डिंग हाउ द पेरेंट्स एंड द टीचर्स कैन कीप द चिल्ड्रन अवे फ्रॉम दिस मेनस एट ऑल?
देखिए ऐसा है, प्रिवेंशन प्रिवेंटिव एस्पेक्ट्स कुछ बताना चाहेंगे सर? बिल्कुल बिल्कुल, श्रेयस ने पूछा है कि एक साइट से वो एडिक्टेड है, मेरा कहना है कि आपके स्कूल काउंसलर या कॉलेज काउंसलर शिक्षक को बात कीजिए, कुछ कुछ गलत नहीं है, जो एडिक्शन है एडिक्शन है, तो उससे कैसे कुछ करना देखेंगे, एडिक्शन के पीछे क्या है कारण, वो ढूंढ के आपका राय बिल्कुल बिल्कुल करेंगे। तो पेरेंट्स के लिए देखिए ऐसा है, पेरेंट्स और स्कूल्स ये जॉइंट फैमिली है, पेरेंट्स और स्कूल्स ये जॉइंट फैमिली है, ये बहुत इम्पोर्टेंट है। और ये जब भी आप टीचर्स को मिलते हैं, एक बात ध्यान रखना, उनको थैंक यू बोलना। पूरी दुनिया टीचर्स, मदर्स और अंपायर्स, ये तीन ऐसे ग्रुप्स हैं जिनको कोई एक्नॉलेज नहीं करता। ओपन हाउस में मैंने हर बार जाकर कहा कि टीचर थैंक यू फॉर टेकिंग केयर ऑफ माई चाइल्ड, आई कैन नॉट टेक केयर ऑफ टू चिल्ड्रन एंड यू टेक केयर ऑफ 50, एंड जब व्हेन यू हैव अ लॉट ऑफ ग्रैटिट्यूड फॉर योर टीचर, शी और ही gets close to you, and that I think is so important, the first step, because then you'll be alerted by the teachers in the school, because they believe that you are with the school and you are part of the joint family, and that is number one. Number two, remember, call your friends of your kids home once in a while, bhelpuri khilao, chana singh khilao, pizza khilao, kam se kam bachchon ko ghar pe bula, kya hota hai, ek unke upar dhaap deta, ek कि मैं इसको नहीं खराब कर सकता हूँ। और जब हम कहते हैं कि मेरे बच्चे के जिम्मेदारी तुम हो, एंड सो व्हाट हैपेंस इज देयर इज अ बॉन्ड बिल्ड अक्रॉस द फैमिली, अक्रॉस द एंड व्हेन किड्स, व्हेन योर सन गोस टू एनीबॉडीज हाउस आल्सो, यू कैन ऑलवेज बी श्योर दैट ही और शी इज सेफ इन दैट हाउस, एंड दैट इज सो इम्पॉर्टेंट। सो रिमेंबर दैट्स इम्पॉर्टेंट। नंबर फोर्थ इज appreciate kids who are doing well in your son's or your daughter's class, don't be only about तुम उसको इतना मिला, तुमको कितना मिला, नहीं यार, और आपके बच्चे जो भी मार्क्स मिलते हैं ना, बोलो बहुत हो गया, और आगे बढ़ने का पूरा कोशिश करो। और एक बात है, उनको बुक वो मत बना, कुछ ना कुछ एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज करना, कुछ भी एक्टिविटीज, कुछ भी, तो उससे क्या होता है, माइंड ऑक्यूपाइड रहता है, डोपामिन चढ़ता है, ये चढ़ता है, एक्स्ट्रा डोपामिन की आवश्यकता है। नंबर थ्री, डू नॉट स्पाई ऑन योर चाइल्ड, ट्रस्ट योर चाइल्ड कम्प्लीटली, बट कीप योर आइज ओपन, व्हिच मींस व्हाट इज इंपॉर्टेंट इज जहाँ भी वो जाते हैं, विश्वास करना, पर आपको बताना चाहिए वो कहाँ जाते हैं, और फ्रेंड्स को फोन करके ये मत पूछना कहाँ है, इफ यू स्पाई दे विल नॉट रियली बी एबल टू टॉक टू यू। एट द सेम टाइम टेक पार्ट इन द पीटीए, टेक पार्ट इन द वेलफेयर एक्टिविटीज ऑफ चिल्ड्रन इन योर स्कूल, दूर मत जाना, वॉलंटियर, मैं ये कमाई इसमें एक्सपर्ट हूँ, मैं ये कर सकता, मैं डब्बा वाला हूँ, मेरा डब्बा वाला का काम के ऊपर मैं लेक्चर दे सकता। मैंने एक बार तो नेचुरल आइसक्रीम के ओनर को बुलाया, और वो आदमी सिंपल आदमी, अंग्रेजी भी नहीं बोलता है, उसका कहना है नेचुरल आइसक्रीम वाले का, तीन ही बात है ना, हमारे आइसक्रीम में क्या है, शुगर है और दूध है और फल है और कुछ नहीं है। और वो उसने उसने अपना बिजनेस कैसा सेटअप किया, वो सिर्फ ज्योग्राफी हिस्ट्री मान नहीं यार, समाज के जो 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 रियल हीरोज है, रियल हीरो, छोटे छोटे हीरोज को लाकर बच्चों के सामने रखा, तो अखबार के जो हीरोज के प्रति वो ज्यादा ज्यादा भावने देंगे, जो नॉन एग्जिस्टिंग जो एग्जिस्टिंग हीरो से आसपास में उनके प्रति बिल्कुल बिल्कुल ध्यान देंगे, वो इम्पोर्टेंट है। आखिर में ज्ञान प्राप्त करो, ड्रग्स क्या अवेलेबल है, क्या नहीं अवेलेबल है, बाजी लाते वक्त अपने एरिया के लोकल पुलिस ऑफिसर बना, बाजी लाते जरा देखो क्या चलता है, कान वाला क्या करता है, और क्या वो छोटे छोटे कान, और आप जो कान खुला रखो, खबरी बनो खबरी, और ऐसे समय पर देखो क्या होता है, और बच्चे अकेले बैठ के कार के अंदर क्या स्मोक करते हैं, ये जब आप ध्यान रखोगे तो आप सभी समाज के साथ मिलकर उनको हेल्प कर सकते। व्हेन यू स्टार्ट हेल्पिंग अदर चिल्ड्रन ना, योर चिल्ड्रन ऑटोमेटिकली हेल्प। और जब आपके बच्चा उदास होता है, ब्रेकअप होता है, मार्क्स कम मिलता है, फ्रेंडशिप होता है, ब्रेक होता है, तब यार उसको पास में लाओ, उसको बिल्कुल बिल्कुल नजदीक लाओ। और यदि आपका बच्चा डिप्रेस्ड है, इम्पल्सिव है, उसको एक्सपेरिमेंट करना बहुत अच्छा लगता है, झूठ बोलना किया शुरू, और आपके हाथ से लगता है निकल गया, तो आप जरूर स्कूल के साइकोलॉजिस्ट हो, या गांव में स्कूल में साइकोलॉजिस्ट नहीं होते, आपके नजदीकी फैमिली डॉक्टर, आपके आपके नजदीकी दोस्त पेशेंट को लाकर बताओ, हाथ मत उठाओ,
कैसे भी करके उसे फिर से वापस लाने का पूरा कोशिश करो। जहां सपोर्ट है वहां इंप्रूवमेंट है, जहां सपोर्ट नहीं है वहां वहां तकलीफ है। एब्सोल्युटली सर, योर एडवाइस फॉर द चिल्ड्रन हु आर लिसनिंग टू अस सर, बच्चे भी बहुत सारे आज हमें सुन रहे हैं सर, सो आप उन बच्चों से कुछ कहना चाहेंगे? हाँ बिल्कुल, इसके पहले ललिता जी ने कहा कि पार्वती ने कहा अनकंडीशनल एक्सेप्टेंस ऑफ चिल्ड्रन, और ऐसे समय पर मैं मेरा जो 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 विश्वास है मैं अभी फिर से दोहराता हूँ, पिछले बार भी मैंने कहा था, नंबर एक एवरी चाइल्ड इज इम्पॉर्टेंट, नंबर दो ऑल चिल्ड्रन आर इक्वल, नंबर तीन एवरी चाइल्ड इज डिफरेंट, नंबर फोर every child can learn, number 5 every child can make mistakes, number 6 transformation is possible in every child. ye vishwas hona chahiye. my dear kids, I need to say only this, mujhe yahi aapko kehna hai. I saw one mother and daughter, Sonal's Kumble's daughter also there. Nice to be with you, nice for you to spend time on a Sunday morning. And I really say hello to every child who's here. And yes, and 1, 2, 3, 4 also, sir, daughter and mother together. 1, 2, 3, 4, and she's very sleepy, the child. My dear friends, only 3 advices. If you feel, you take it; otherwise, throw it away. Huh? You don't have to listen to. Number one is when you're upset, when you're sad, when you're angry, and you're very disturbed, see to it that you go and talk to somebody. Mother, father, teacher, favorite teacher, uncle, somebody very safe, not anybody unsafe. Don't hold it inside your heart. And if somebody says, yeah, let's try something new, man, see to it that you have a group of friends who advise you right. See that you are not lost with your boyfriend or a girlfriend. See that you have a group of friends. Friends are more important than boyfriends or girlfriends as far as your growth and your character is concerned. And please find out what is happening, and you feel very uncomfortable. And if you did something wrong, please go and tell your mother and father immediately. For that, parents should have an open mind, open heart to see to it that they hug their children and see to it that children come to them. If you have nobody to talk to, there are many helplines which you can call up and really talk and find out and see that you correct yourself. If you have real sadness, real of lack of sleep, etc., find out if there's anything which is wrong which is physical, and go to your physician, correct all that, your mood will improve. And if you find that your boyfriend is taking weed or hash, your girlfriend is taking, it's high time that you take the boyfriend or girlfriend for help, and you do not do the same thing that they do, because if he or she is out of it, then he or she will remain your boyfriend or girlfriend. Or you can always say, fly a kite, go and treat yourself, I'll come back to you much later. गांव में जितने बच्चे हैं हमारे पूरे हिंदुस्तान में, गांव में जितने बच्चे हैं, यू नॉर्थ में काफी ये फैल रहा है, रोज शिव भगवान को प्रार्थना कीजिए, यदि आप हिंदू हो या मुस्लिम हो तो अपने अपने मंदिर में जाइए, अपने मस्जिद में जाइए, और रोज प्रार्थना कीजिए कि मुझे हिम्मत देना यार सही रहने के लिए, और यदि कोई शैतान एंड कोई शैतानी हरकत आपके सामने जिन बन के आएंगे कि ये ले लो, तो ना कहने का हिम्मत। सबसे इम्पोर्टेंट बात है हिंदुस्तान में, हाँ कहने से ज्यादा ना कहने की हिम्मत बढ़ाना बहुत जरूरी है। सर बचपन से बहुत सारी चीजें सिखाई जाती है, उसमें एक चीज ये रहती है कि बड़ों का सिर्फ आदर करो, क्वेश्चंस मत करो, बोलो मत आपके मन में क्या है। बच्चों के मेंटल हेल्थ इश्यूज जो हैं उसके ऊपर अवेयरनेस लाना, पेरेंट्स ने अवेयर होना, बच्चों की इमोशनल नीड्स के बारे में जागरूक होना, ये भी पेरेंट्स के लिए बहुत जरूरी है, क्योंकि जमाना बहुत बदल रहा है। जैसे सर ने कहा कि इजी अवेलेबिलिटी ऑफ द ड्रग्स इज देयर, डिमांड सप्लाई रेशियो बहुत ज्यादा बदल गया है ड्रग्स के बारे में। आजकल के बच्चे अपने मेंटल हेल्थ इश्यूज को अगर संभाल नहीं पाए, वो गलत संगत में अगर आ गए, तो ड्रग्स जैसी मुश्किल चीजों की तरफ जाना उनके लिए बहुत ज्यादा आसान है। सो इसलिए सतर्क रहें और अपने बच्चों को ये चीजों से दूर रखने की कोशिश करें, और अगर ये चीजें अगर आपके बच्चों के जीवन में आती हैं तो प्लीज अंडरस्टैंड हेल्प इज वेरी नियर टू यू। आप आसानी से साइकोलॉजिस्ट साइकेट्रिस्ट को अप्रोच कर सकते हैं। अगर
क्या करूं, कैसे करूं, समाज क्या कहेगा, लोग क्या कहेंगे, ये चीजों में अगर फंसकर रहेंगे तो शायद आप अपने बच्चों के साथ सही नहीं कर पाएंगे, इसलिए प्लीज डू सीक हेल्प, हेल्प इज क्वाइट नियर। सर, वी कम टू एन एंड टू ऑफ दिस कॉन्वर्सेशन, बट वी हैव लॉट्स ऑफ क्वेश्चन आंसर्स कमिंग अप, कैन वी प्लीज टेक अप ऑफ योर क्वेश्चन सर? देयर इज वन रिकॉर्डिंग तो रहेगा यूट्यूब पे। हाँ सर, मेरे पास है वो सारे क्वेश्चन। सर मैं जो पहले आए थे चैट बॉक्स में वो लेती हूँ, एंड देन आई invite the people who have raised hands. Is our passion addiction is what someone has asked. Do we have a passion for something? Is that called as an addiction? As long as the passion would not affect your life. And if you have a passion for reading, but if you eat properly, if you also interact with your parents, so there's no issues at all. There's Simran Pandey, Dr. Shamshi, all waiting. Yeah. You are mute. Sir, I'll invite all of them to ask questions. First, we'll quickly take up the questions which have already come in the chat box. Children entering their teenage change their behavior, get addicted to new things and start getting out of control, get more influenced by surroundings, don't listen to their parents. So a mental health question and a parent-teen relation question, but sir, can you just answer in... Adolescence is a time when there will be khalbali machegi ghar mein, tufaan machega, aandhi aayegi. किसी ने कहा इस ग्रुप में सुनने की आदत करो, जैसे हमारे लद्दाख के मेंबर ऑफ पार्लियामेंट ने कहा एक बार, सुनने की क्षमता रखिए, मुझे बोलने दो। तो वन ऑफ द बेस्ट आर्ट इज अलाउ टू लिसन एंड एग्जॉस्ट द चाइल्ड्स शेयरिंग एंड देन विल फाइंड दैट द चाइल्ड इज ओपन टू योर शेयरिंग अनकॉन्शियस, दैट्स नंबर वन। नंबर टू, जेन्युइनली लुक एट हिज और हर ग्रीवेंसेस। श्रद्धा से भक्ति पैदा होती है और संदेह से ज्ञान। मेरे दोस्त दिनेश मिश्रा ने कहा था, श्रद्धा से भक्ति पैदा होती है और संदेह से ज्ञान। रेवरेंस, ब्लाइंड रेवरेंस टुवर्ड पेरेंट्स इज नॉट गुड। आस्किंग क्वेश्चन वेरी गुड एंड हैव द हार्ट टू लिसन। यू मे नॉट बी एबल टू आंसर ऑल क्वेश्चन, बट से दैट आई डोंट नो द आंसर, आई विल फाइंड आउट। सो एक बात ध्यान रखिए कि डायलॉग चालू रहना चाहिए। एग्रीमेंट नहीं हुआ तभी चलेगा, झगड़ा हुआ तो चलेगा, संवाद चालू रहे तो एंडिंग में पिक्चर के एंडिंग अच्छा रहेगा। कुछ बातें आप सुनेंगे, कुछ बातें वो सुनेंगे, पर सभी एक दायरे के अंदर, एक बाउंड्री के अंदर जरूर रहेंगे। Absolutely. और थोड़ा सा समय दीजिए, क्योंकि ये चीजें तुरंत खत्म होने वाली चीजें नहीं है। इसके लिए थोड़ा सा एक अवेयरनेस, दूसरा हैव अ रिकग्निशन, पहचानिए कि ये प्रॉब्लम है, ये प्रॉब्लम का रेक्टिफिकेशन जरूरी है, और तीसरी चीज उसे वक्त दीजिए, ये तुरंत सॉल्व होने वाली शायद चीजें नहीं है। सर, स्वीट्स का एडिक्शन को एडिक्शन कहेंगे क्या? अब एक बच्ची बहुत समय से पूछे जा रही है, सो आई नीड टू टेक अप। जी सर, बिल्कुल। यदि स्वीट्स का बहुत एडिक्शन रहा तो फर्स्ट एक्सप्लोर योर माइंड कि स्वीट्स के पीछे कुछ स्ट्रेस के बात के साथ आप खाते हो, या बिल्कुल आपको बहुत अच्छा लगता है, बहुत अच्छा लगता है। यदि आपके शरीर के लिए कोई नुकसान नहीं है तो आप देखिए, और यदि शरीर के लिए नुकसान है तो वही स्वीट्स अपने अपने टेबल के सामने रखिए, एक घंटा उसको सिर्फ देखते जाइए, विचार आएगा, सेंसेशंस आएगी मुंह के अंदर, थॉट्स आएंगे, और आप सोचेंगे आज एक ही खाऊंगा, कल से बंद, आज एक ही फल से, ऐसे तीन चार बार एक्सरसाइज कीजिए, आपको लगे, आपको पता चलेगा कि यू विल बी एबल टू मैनेज स्वीट्स विदाउट ईटिंग। और यदि फिर भी बहुत आती होगी तो आपके फिजिशियन के पास जाकर आप चेकअप कीजिए, कोई और कारण नहीं है। Yes. Too much of anything is not good, so please try to have everything in moderation and mindful. Absolutely sir. Sir, what is cannabis is one particular question. What is cannabis? I think I've shared this in the past, and cannabis is weed. It is a plant which is known as cannabis sativa, and it has three things. From the leaf becomes bhang, and it's a green liquid, and from the flowering tops comes ganja, which you smoke, and from the resin, usme se ek pani nikalti hai, usse wo charas aata hai usse. और क्योंकि कैनबिस एक प्लांट है, इट कैन बी ग्रोन एनीवेयर, इट हैज बीन देयर इन इंडिया फॉर अ लॉन्ग टाइम। ये भांग है, ये गांजा है, और ये हैश है। तो ऐसा दिखता है वो अपने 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 कुछ मंदिरों में, कुछ कुछ प्रसाद में वो अवेलेबल है। और एक एक दुर्भाग्य का कारण ये है कि एनडीपीएस एक्ट में भांग इज लीगल बट गांजा एंड चरस are illegal. Absolutely. So there are different things made out of one particular product. Three things made out of
And cannabis is now researched for medicinal purposes, for pain, etc. Or wo chalu hai, but up to India mein wo legal. Absolutely. So now I'll start taking up questions from people who have raised their hand. I invite A76 Divesh. Please unmute yourself. And I request everyone to please maintain some semblance of decency when we ask questions. So I invite A76 Divesh. Please ask your question. Sir, first of all, thank you to make us aware and giving this knowledge. My question was, nowadays people and students are getting influenced by Hollywood movies where we see that good actor and actress are smoking weed, taking cocaine, and now those students and people want to act like them or to behave like them, and now they are taking weed. So how could we stop this? Well, it is the media which blows all this, though. Anybody who takes weed is not your role model. And what is very important for you to understand, there are millions of role models in India who are not featured in the newspapers or on the TV. Hunt them down. They're there in your neighborhood. They're there close to you. There's a man in your neighborhood probably has helped a lot of people during COVID, even though he's poor. Hunt the real role models. Bury the superficial role models. I'm not saying the entire Bollywood is taking COVID, weed and hash. There are a lot of good actors and actors whom I know personally, and they're doing very well. So let's not paint Bollywood because of a few people, but look for genuine role models who are there around you, and don't look for the stars or the star kids. Remember, every child is a star. So I agree with you that those people, those adults who take drugs, whoever they are, actors or otherwise, are causing a lot of harm to their own children and to the children in the locality. Films are actors, are basically actors of films, and they have a message. So look at the message. Look at the good message. Don't look at the light all the time. And all actors don't take weed and hash. And all Bollywood is not about weed and hash. And Bollywood is not only the emperor of drugs. Drugs is there in every nook and corner and with every part of the society. Right. Thank you. Yes, and we need to understand that all this movie business, all the media that you see is not real, it's real. So basically you have to take what is good and just weed out what is bad. So learn to take good and bad both with a pinch of salt from the movies and everything that you see around you. Dr. Shamsi, I invite you to ask your question. Dr. Shamsi Akbar. Yes, hello. First of all, very, very, very valuable session for us. Sir, a question ye hai ki father, mother, dono job mein hai, bacche ghar pe hai, mobile unke paas hai, adult movies dekhte hai, ye parents jante hai, sir, isko kaise control kara jaye? हाँ बिल्कुल. अभी 21st सेंचुरी में हमें काम करना बहुत जरूरी है. मैंने एक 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 कॉन्सेप्ट आपको बताया, कूल पेरेंटिंग का. वो बहुत इम्पोर्टेंट. जब हम नहीं है तो हमारे आंखें और ताने और भी कोई लोग होते हैं, और जब आप है तो आप और बच्चों को भी मदद कर सकते. दैट इज नंबर वन. नंबर टू, ऑफिस से घर पे आप फोन कैसे करते हैं, ये इम्पोर्टेंट है. फोन में आप क्या क्या बात करते हैं? मैं तो सभी को कहता हूँ जो ऑफिस में काम करते, अर्चना जी, मैं हम तो फोन करके बोलते हैं कि अरे अरे यार, मेरा बेटा ये पेशेंट आया, मेरा बहुत दिमाग खाया, बहुत तकलीफ दिया मुझे उसने, आज मेरा मूड बहुत अच्छा है, मैं अच्छी तरह से काम कर रहा हूँ, आज मेरा बॉस का मूड बड़ा खराब है, आज मेरे आफ्टरनून के टिफिन में मेरे दोस्त में ये ऐसे कुछ छोटी छोटी बातें जब बात करते हैं तो बच्चे भी आपके साथ छोटी छोटी बातें बात करते हैं. बच्चे पढ़ाई का, एग्जाम का और टीवी का, और आपने जो खाना बनाया फ्रिज में खाया, करियर ही बात करते हैं. सो सी दैट द किड्स हैव अ फेल्ट प्रेजेंस ऑफ द मदर फादर वेरी वेरी क्लोज. नंबर फोर, इट इज नॉट द क्वांटिटी ऑफ टाइम, इट्स द इंटेंसिटी ऑफ टाइम विच यू स्पेंड विद द किड इज वेरी इंपॉर्टेंट. सो स्टिल टाइम मैंने क्या, आप बिजी पेरेंट्स हो तो सभी शादियों में, सभी मैयतों में, सभी ओटी भरने में, सभी फंक्शन में जहाँ इन्विटेशन मिलते हैं जाने की आवश्यकता नहीं है. और जब जब आपके पास 10 मिनट 15 मिनट का समय है तो इंटेंसिटी ऑफ कॉन्टेक्ट का मतलब आप कैसे हो यार, तुम कैसे हो और आप कैसे हो, आप कैसे हो, इस पे दोनों बात जब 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 करते हैं तो एक एक बार बच्चे भी खुल के आपके साथ बात करते हैं कि आज हमने कुछ पढ़ाई नहीं की माँ, मुझे बिल्कुल मूड नहीं था. और जब आप एक दूसरे के साथ बात करते हैं, आज मेरे ऑफिस में बहुत बड़ा मिस्टेक हुआ यार, मैं शेयर बाजार का जो इन्वेस्टमेंट कर रहा था उसमें बड़ा नुकसान हो गया, तो बच्चे भी आपके साथ उनकी
उनकी तकलीफें बात करिए, और जब जब आपके पास समय स्टिल टाइम एंड सी टू दैट यू स्पेंड टाइम विद योर किड्स आइदर आउटसाइड द हाउस और इनसाइड द हाउस. कभी कभी बच्चे हाउस के अंदर बात नहीं करते हैं, जाके बाहर इडली सांभर के लिए लेके जाओ या पफ के लिए लेके जाओ या पिज्जा के लेके जाओ, वहाँ टेबल जब चेंज होता है तो बातचीत ओपन होती है. तो जितना गहरा बातचीत उतना अच्छा संबंध, उतने अच्छे संस्कार. और गहरा बातचीत आपके हिसाब से नहीं होगी, आपको जब चाहिए उस समय नहीं होगी, जब बच्चों का मूड होगा तब, इन द लूसिड फेस. सो किचन के अंदर, बेडरूम के अंदर जब बच्चे सोते हैं, ड्राइव में, या जब टेबल चेंज होता है तब वो बात करते हैं. और साथ साथ में स्कूल पेरेंटिंग से आपको आपके बच्चे के बारे में बिल्कुल पता चलेगा. स्कूल के शिक्षकों में के साथ वो, एक बार एक स्कूल के शिक्षक ने एक माँ को कहा, तुम्हारे बच्चे में कुछ चेंज दिखता है मुझे, तो बहुत चुप चुप है, उसके मार्क्स इतने कम नहीं हुए, बट पिछले 15 दिन से वो बहुत चुप चुप है, और मुझे आंखों में आंखें डालकर वो बिल्कुल मिलाता नहीं, कुछ कुछ है क्या, इज देयर एनीथिंग रॉन्ग. बहुत अलर्ट होते कुछ टीचर, सर तब वी कैन इन्वेस्टिगेट एंड फाइंड आउट व्हाट इज. मेरे यहाँ भी ऐसा होता, मेरा बेटा जब स्कूल में था, जब उनके दादा एक्सपायर हो गए, तो शिक्षक ने कहा आपका बेटा कुछ अलग लगता है, थोड़ा चुप चुप है, उदास है, क्यों? मैंने कहा हाँ, इसका कारण ये. देन द टीचर कुड एक्चुअली वर्क. सो लुक एट द हिंट्स फ्रॉम एवरी प्लेस एंड सी दैट यू टेक इट वेरी सिंसियरली एंड सीरियसली. जब आपको नहीं पता चलेगा तो आपके शहर में कोई अच्छा डॉक्टर हो, साइकेट्रिस्ट हो, तो उससे बात करना जरूरी है. डोंट फील गिल्टी डॉक्टर शमसी कि आप काम करते हैं, पर काम करते वक्त ये जो 5-6 बातें ये करना आवश्यक है. और त्योहारों में याद रखना, त्योहारों में बच्चों को जहाँ त्योहार मनाते हैं वहाँ साथ साथ बिल्कुल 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 ले जाना, बिकॉज वेन दे बिकम पार्ट ऑफ द बिगर वर्ल्ड, द बिगर कम्युनिटी, देर अ लॉट ऑफ सोशल रिस्ट्रिक्शंस फॉर द बिहेवियर, देर अ लॉट ऑफ सोशल पुलिसिंग, ऑटोमेटिक सोशल पुलिसिंग, आई नीड टू एडहियर टू द सोशल नॉर्म्स टू सम एक्सटेंट ऑल्सो हैपन. इन स्पाइट ऑफ ऑल दिस थिंग्स गो रॉन्ग, द बेस्ट थिंग इज टू टेक हेल्प. Sometimes you might take a break from your work, and that is very, very useful. So talk with your children, but if it doesn't work, then help is always available. I invite Prerna Pandey to please ask a question. Prerna Pandey, C070, Prerna Pandey. Yeah, please ask your question. Unmute. Unmute yourself and ask your question. Yeah. Yes, ma'am. Good morning, sir. Good morning, ma'am. I have the question that, we know that gaming is not good for us, it's dangerous, but then also we can't control on ourselves, we can't implement on good things, we can't avoid the gaming. What should we do? The implementation is a big problem. हाँ प्रेरणा, बहुत सच बताया आपने, सच का सामना किया आपने, बहुत अच्छा प्रश्न है. इमीडिएटली आज से वो फोन को ड्रॉअर के अंदर डाल के लॉक देना और रुक देना. हम तुम एक ड्रॉअर में बंद हो और चाबी खो जाए और वो चाबी माँ के हाथ देना और बैठना, इतनी बेचैनी होगी तुमको, इतनी बेचैनी होगी, इतना गुस्सा आएगा, आप ड्रॉअर के प्रति भागते जाएंगे, फिर पीछे आएंगे, फिर आगे, फिर पीछे, फिर आगे, फिर पीछे, और एक घंटा ऐसे निकालना. तो एक धीरे से वो जहन शांत होता है, धीरे से अवेयरनेस बढ़ती है, धीरे से एमिग्डलॉइड जो ब्रेन का एक पार्ट है शांत होता है, प्रीफ्रंटल कॉर्टेक्स काम करता है. याद रखना है गाना, हम तुम एक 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 ड्रॉवर में बंद है, हम तुम मैंने गेम्स और फोन और चाबी खो जाए, तो ये करना. नंबर दो, जितना हो सके फोनवा पे बात करना फ्रेंड्स के साथ, और ये एक्सरसाइज जो दिन में 3 बार करना, आप देखोगे एक हफ्ते में आपका गेमिंग टाइम बिल्कुल कम होगा. और रात को सोते वक्त मम्मी पापा और आपका फोन तीनों को ड्रॉवर में लॉक कर देना, बिकॉज फोन ऑल्सो नीड अ गुड बेडरूम. लॉक कर देना, पिताजी पुलिस कमिश्नर नहीं है या डॉक्टर नहीं है तो उनको बेडरूम में फोन लेके जाने की कोई आवश्यकता नहीं. और रात को माँ बाप कहना, और रात को बैठ के सोने से पहले वीडियो में देखो, एक दूसरे को देखो यार, एक दूसरे को देखो, ये अच्छा रहेगा. और ऐसे करते करते धीमे धीमे तुम से ये भी कम नहीं हुआ. प्रेरणा आपको बहुत हिम्मत दाद देता हूँ आपको ये प्रश्न पूछने के लिए, आपको दिल से तहत से मैं आपको कंग्रेचुलेशन कहता हूँ. और क्या कहूँ, हमें तारीफ करने के लिए मेरे पास अल्फाज भी नहीं है. और ये यदि नहीं हुआ तो फिर नज़दीकी भाजी वाले के साथ आप भाजी लेके जाते हो, नज़दीकी कोई साइकोलॉजिस्ट या फैमिली डॉक्टर के पास जाते हो, उनका ज्ञान सुनना, तो उससे बहुत फर्क पड़ेगा. थैंक यू प्रेरणा जी. एब्सोल्युटली. आई इनवाइट सिमरन मात्रे टू आस्क अ क्वेश्चन. सिमरन मात्रे, प्लीज अनम्यूट योरसेल्फ एंड आस्क अ क्वेश्चन. सिमरन मात्रे, प्लीज अनम्यूट योरसेल्फ एंड आस्क अ क्वेश्चन. Okay, you may work on it. I'll ask Abhishek Raidas to ask his question. Abhishek Raidas, please unmute yourself and ask your question. Yes, ma'am.
गुड मॉर्निंग मैम. गुड मॉर्निंग सर. गुड मॉर्निंग अभिषेक सर. थैंक यू सो मच फॉर गिविंग मी द चांस टू आस्क अ क्वेश्चन. तो सर मेरा ये क्वेश्चन है कि अभी तो हमने देखा कि ये चैट बॉक्स में लोग इतने नेगेटिव कमेंट्स कर रहे थे, नेगेटिव क्वेश्चंस पूछ रहे थे और इतना डिस्टर्बेंसेस कर रहे थे स्क्रीन पे. तो आपकी क्या एडवाइस है उनके पेरेंट्स के लिए कि वो पेरेंट्स समझ पाए कि हमारे बच्चे गलत है या सही है? मतलब क्या ऐसे ना साइंस है कि उनके पेरेंट्स देखकर उनके बच्चों को समझ जाए कि हमारे बच्चे सही रास्ते पे जा रहे हैं या फिर गलत रास्ते में? तो मेरा क्वेश्चन यही है. मेरा बेटा अभिषेक, हम जिंदगी के रास्ते पर चलते चलते हाईवे पे होते हैं, कभी कभी बाजू में सर्विस रोड दिखता है उतर जाते हैं, कभी कभी बाईपास दिखता है उतर जाते हैं, फिर से हाईवे पे आते हैं. ऐसे जिंदगी चलता रहता है बेटा, चलता रहता है. वो किशोर कुमार का और वो उसके बच्चे का दूर गगन के छाओं का जो गाना है ना, चलते चलते, वो अलग गाना है. तो चलते चलते मुसाफिर मिलेंगे, अच्छे मुसाफिर मिलेंगे जो आपको लिफ्ट देंगे, ऐसे मुसाफिर बोलेंगे जो आपको वीट देंगे, ऐसे मुसाफिर मिलेंगे बोलेंगे कि स्कूल मत जाना, उसको छोड़ छोड़ के हाईवे पर रहना ये इम्पोर्टेंट. पर गलतियाँ होती है, उतर जाते हैं कभी कभी सर्विस रोड पे या बाईपास पे, पर फिर से आने के लिए कुछ लोग आपके हाथ हाथ पकड़ते हैं और फिर से आपको हाईवे में लाते हैं. तो अच्छे बच्चे खराब बच्चे ऐसा नहीं होता है. बच्चे जिनका बिहेवियर अप्रोप्रिएट होता है कुछ समय इनअप्रोप्रिएट होता है. ओवरऑल आप यदि हर एक गलती से सीखते सीखते आगे जाएंगे तो माँ कसम बोलता हूँ आपकी जिंदगी में यश होगा, आपकी जिंदगी में बहुत सारा सफलता होगी और आपके हाथ में भी शिफा होगी जिससे आप और बच्चों को भी मदद कर सकते हैं. तो ऐसा है वो. I am on a show. I'll come. Yes. I invite Simran Matre. Simran Matre, are you able to unmute yourself and ask your question? Yes. Good morning, sir. Good yes, morning, ma'am. First of all, sir, thank you so much for your knowledge. Today, आपने बहुत सारी चीजों से हमें inspire किया. बहुत सारी चीजें पता चली जिनके बारे में knowledge नहीं था. Sir, my question was कि आजकल फैमिलीज में लॉकडाउन की वजह से या फिर कोविड की वजह से बहुत फैमिलीज के बीच में फाइनेंशियल इश्यूज हुए हैं. इन दौरान मतलब काफी बच्चों ने ऑनलाइन स्टडीज फोन के दौरान ही सब कुछ करना स्टार्ट किया है. सो अगर किसी के घर पे कोई फाइनेंशियल प्रॉब्लम है या फिर मम्मी पापा के साथ किसी की बनती नहीं है, घर पे कुछ प्रॉब्लम्स है, तो उसके टाइम पे एक स्टूडेंट या फिर कोई इंसान अपने फोन में टाइम स्पेंड करना पसंद करता है. उसको लगता है कि फोन में टाइम स्पेंड करने से इंसान डाइवर्ट हो जाएगा. सो इट इज राइट टू गेट डाइवर्टेड इन टू फोन और देर इज समथिंग एल्स वॉट वी कैन डू? बहुत अच्छा प्रश्न है सिमरन, थैंक यू. बट जस्ट बिफोर आंसर वन ऑफ टू क्वेश्चन व्हिच आर देयर इन द चैट, इनकॉर्पोरेशन ऑफ स्पिरिचुअलिटी बिल्कुल सही है शिवराज, डॉक्टर शिवराज बिल्कुल सही. योग, प्रार्थना, भगवान, संभवी माँ मुद्रा और भी सुदर्शन क्रिया या भगवान के प्रति बहुत अच्छा है. और सलीम हमरानी ने कहा कि ड्रिंक में बच्चों से कुछ मिलाते हैं, बिल्कुल यू हैव टू बी वेरी केयरफुल व्हेन यू सेंड योर किड्स एनीवेयर. सिमरन एक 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 कहानी सुनाता हूँ. एक बिहार में बच्चा, बंबई का बच्चा गया, वो टेंथ में था. उसके पिताजी ने कहा आप जाओ गांव में माँ के साथ, पैसा मेरा कम है मैं कुछ नहीं कर सकता. पर वहाँ से फोन पे वो पढ़ाई करता था एंड ही स्टूड फर्स्ट इन द क्लास इन द फर्स्ट टेस्ट इन द टेंथ स्टैंडर्ड विदाउट बुक्स, विदाउट टेक्स्ट बुक्स. तो उसके उसके पिताजी ने कहा तुम स्कूल छोड़ दो. और उस बच्चे ने अपने टीचर को फोन किया यहाँ, उस टीचर का नाम है सीमा लोपेज. और सीमा को मेरा पढ़ाई छूट सकता है क्योंकि मेरे पिताजी का काम कम है, पैसा नहीं है, मैं क्या करूँ? तो सीमा ने इमीजिएटली जाकर अपने प्रिंसिपल को कहा कि पिताजी यदि आए तो उनको LC मत देना. और इमीजिएटली स्कूल ने उनके फीस और उनके पुस्तकों के लिए उसकी पुस्तक के लिए मदद देकर उसकी पढ़ाई जारी रखी. तर सिमरन ऐसा है कि यदि जब पैसा कम है पढ़ाई को तो सीधा स्कूल को फोन करके कहना. और बहुत सारे स्कूल बहुत बच्चे को सपोर्ट कर रहे हैं, कॉलेजों में बहुत बच्चे. मैं मेरा ड्राइवर के बच्चे को परसों पूरे पूरे साल का फीस दिया. तो मदद मांगना कि हमारी हालत खराब है ये बहुत इम्पोर्टेंट. शर्म से फैमिली खत्म हो जाती है, टूट जाती है. तो मदद मांगना, हिंदुस्तान में बहुत सारे लोग
का दिल बहुत बड़ा है और बच्चों को मदद करने के लिए बिल्कुल खुला रहते हैं। आईएमए भी बहुत, आईएमए ने आईपीएस ने बहुत काम किया, तो ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है, ये बहुत बहुत ही इम्पोर्टेंट है। नंबर दो, यदि पैसा कम हुआ तो क्या करेंगे घर के अंदर बैठ के, सबसे रोएंगे नहीं। हमारे भी जिंदगी में ऐसा दिन था जब हमें चावल नहीं मिलती थी, हम लैप्सी खाते थे और वो चावल इतना महंगा था। जब मैं जब था छोटा तो लैप्सी खाते थे, उसमें क्या था, लैप्सी प्रेम से खाते थे, हंस के खाते थे। तो एक थाली में कुछ भी हो ना, हंस के खाओगे ना तो थाली में खाना आगे बढ़ सकती है। तो जो हंसना नहीं छोड़ना, दम के मारे रोना और कहना कि मेरे ही जिंदगी में क्यों ऐसा है, मेरे ही परिवार क्यों गरीब है, ये कहोगे तो और डूब जाओगे। तो लैप्सी के साथ, पाव चाय के साथ और चावल मिर्ची के साथ हंसेंगे तो चावल फिर से बढ़ेगा, मिर्ची कम होगी, भाजी बढ़ती जाएगी। और मदद मांगना बहुत आवश्यक है ताकि आपका पढ़ाई न रुके। और साथ साथ में घर में यदि बहुत झगड़ा रहे और यदि कॉन्सेंट्रेट नहीं कर पाए तो उसके लिए शिक्षक को माँ बनाना और शिक्षक के साथ बात करके अपना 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 जिंदगी में ये कहना कि मैं नफरत का वारिस नहीं बनूंगा, मैं अपने माँ पिताजी जैसे मेरे जिंदगी को नहीं संवारूंगा, मैं कुछ नहीं कर सकता, पर मेरी पढ़ाई को मैं नहीं छोड़ूंगा क्योंकि मेरे से बॉयफ्रेंड छीन सकते हैं, मेरी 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 पूंजी लोग छीन सकते हैं, मेरे घर, मेरा मेरा सोना चांदी छीन सकते हैं, पर मेरा ज्ञान कोई छीन नहीं सकता, ये सोचकर ये आगे जाना। और एक बात करना, पढ़ाई को सभी बच्चों को कहता हूँ, पढ़ाई मत रोकना, मदद मांगना, पढ़ाई आगे जरूर चलेगी। थैंक यू सो मच। रचना बैटजी वाले, प्लीज अनम्यूट योरसेल्फ एंड आस्क योर क्वेश्चन। यस सर, थैंक यू मैम, गुड मॉर्निंग सर, गुड मॉर्निंग मैम, थैंक यू सो मच सर फॉर एनलाइटनिंग अस ऑन द वेरियस टॉपिक्स एंड योर इन्फॉर्मेटिव सेशन। सर माय क्वेश्चन इज, व्हाट कुड बी द रेमेडी और व्हाट सॉल्यूशन वुड यू सजेस्ट फॉर अ चाइल्ड सफरिंग फ्रॉम सिवियर लो सेल्फ एस्टीम? द चाइल्ड teacher, what role should I play, and what advice should I give to the parents who is of the child who is suffering from low self-esteem and is full of negativity? Teacher, where does it come from? Is it coming from the looks? That's very important. So generally advise teachers to also talk about accepting the body exactly as it is, a part of your entire person. Am I dark? I'm beautiful. I'm fair. I'm beautiful. I'm fat. I'm beautiful. I'm thin. I'm beautiful. So if it comes from the body, you need to work on the self-image. If it comes from performance, my academic performance बहुत खराब है, इसलिए मैं studies में भी अच्छा नहीं हूँ, मैं games में भी अच्छा नहीं हूँ, extracurricular activities में भी अच्छा नहीं हूँ, तो बैठ के बातें करना कि there are million things you can really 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 explore in time and time will tell how it is. If it comes from the fact that there's a lot of violence in the home, there's a lot of excessive criticism in the home, and then you'll have to work on the parents. Sometimes पेरेंट्स का मैंने बच्चों का एस्टीम कम है, बच्चे का कोई दिक्कत नहीं, तो वो जो अनरियलिस्टिक एक्सपेक्टेशन है पेरेंट्स के, यू हैव टू रियली वर्क ऑन दैट। समटाइम्स लो विटामिन बी 12, लो हीमोग्लोबिन कैन कॉज डिप्रेशन, कैन कॉज लो सेल्फ एस्टीम, डिप्रेशन सेल्फ कैन कॉज लो सेल्फ एस्टीम, बुलिंग इन द क्लास कैन कॉज वेरी लो सेल्फ एस्टीम, सो दैट हैज टू बी वर्क्ड विद। एंड समटाइम्स ब्रेकअप विद अ फ्रेंड, विद अ फ्रेंड एंड नॉट अ बॉयफ्रेंड, ब्रेकअप विद अ फ्रेंड इज एज डेंजरस एज ब्रेकअप इन अफेयर्स. And that is very important. And sometimes you explore beyond. My father is not as rich as my uncle. We are not as rich. And when we go to a family function, they're all rich. And we come in a small car or on a scooter or on a bus. They all come in big bus. So I feel I'm very low. So explore all the stories and then address that issue. Thank you for that lovely question, teacher. I congratulate you for that beautiful question. I invite Vineet Tilwani to ask your question. Vineet Tilwani, please ask your question. Please unmute yourself and ask your question. Yes, a very good afternoon to ma'am and sir, and I'm thankful to give an opportunity. I just don't have any question, to be frank. I just raise my hand to thankful to sir and ma'am for this beautiful session, and I thank our college to held this such a beautiful session for us, because according to age and according to the studies, we need this such sessions in our life. And I thank very, very thankful to sir and ma'am for this beautiful session. Thank you so much, sir. And thank I you, hear sir. That you two eat lapsi in your hostel. Yes, sir. I saw that in the chat box. It's very tasty. It's very tasty also. Yeah? Yes, sir. Yes.
on 21st of November, we'll not be having any sessions in between. On 21st of November, we are having a session on anger management in children. So I invite everyone to attend that session on anger management in children. The details will come out soon. I invite Manoj Prajapati to ask his question. Manoj Prajapati, please ask your question. Please unmute yourself and ask your question. All those who have asked questions, please lower your hands. We'll take the last question from Nivej Srikumar. Then Latika also. Yes, sir. Yes. So three more people, Manoj Prajapati, Dr. Latika Shah, and Nivej Srikumar. So Manoj Prajapati, please ask your question. Unmute yourself and ask your question. Yes, ma'am. Thank you, ma'am. My question is, ma'am, के हम लोग जो daily basis पे जो काम करते हो आधे से ज्यादा हमारी habits के ऊपर depend करता है. तो इसमें से मतलब कुछ bad habits भी होती है और good habits भी होती है. तो मतलब bad habits भी हमारे मन में ऐसा कुछ आता है कि हमें वो करना ही पड़ता है. तो मतलब एकदम से उसको kill करने के लिए, मतलब खत्म करने के लिए क्या कर सकते हैं ताकि हमारी good habits भी increase हो और bad habits को भी हम लोग एकदम कम कर सके. आपका हेयरस्टाइल बड़ा अच्छा है बेटा, अच्छा लगा मनोज. हाँ, बड़ा अच्छा प्रोफाइल पिक्चर है. वेल, इंक्रीज योर गुड हैबिट्स. बैड हैबिट्स, यू हैव नो टाइम फॉर बैड हैबिट्स. बैड हैबिट्स आर वेरी डेंजरस टू योर लाइफ, टू योर ग्रोथ एंड टू योर फैमिली. प्लीज टेक हेल्प. और आपने कहा ना गुड बैड, और जितना हो सके एक बात मैं बताता हूँ सभी बच्चों को कि आप किसी की मदद के लिए आ सकते हैं तो आपका हैबिट्स अपने आप अच्छा होता है. आप घर में माँ बाप का मदद करते हैं तो उस बच्चों का जहन, उस बच्चों का स्वभाव और उस बच्चों के हैबिट्स बहुत अच्छा होते हैं. यदि आपको बैड हैबिट्स की अवेयरनेस है, ये बहुत बड़ी बात है. अवेयरनेस से कहीं ना कहीं शुरुआत होती है. और ये प्रश्न पूछने की जो हिम्मत, मनोज आपने कहा, फिर भी कहता हूँ आपकी, आपका बियर्ड और आपका हेयर स्टाइल मुझे बहुत अच्छा लगा. आपके अवेयरनेस से धीरे धीरे आप जरूर बैड हैबिट्स को कम करके गुड हैबिट्स को इंक्रीज करेंगे. यदि यदि कुछ तकलीफ है तो मदद मांगने के लिए बिल्कुल हिचकिचाइए मत. सो डॉक्टर लतिका शाह, आई कैन नॉट सी योर हैंड राइट नाउ रेज्ड. डॉक्टर लतिका, वुड यू लाइक टू आस्क? या सर, आई एम फ्रेंड ऑफ डॉक्टर मुकुल चौकसी. आई एम फ्रॉम सूरत. हां, कांग्रेचुलेशन. हाय, से हाय टू मुकुल. या श्योर सर. And basically, I am adolescent physician, and just your session is very good. And I just want to know that can you deliver this type of session for Surat school? Why not? Definitely, I have lot of friends in Surat, and a lot of friends and fans in Surat. So definitely, no issue at all. I'll have to leave, Archana. Sir, I think all the sessions are over. So with this, sir, I would like to thank Archana, Jyoti, Pankaj and Ramkrishna, no? Ramkrishna. Yes. They're all four of them. I'll tell you, IMA is not IMA. It's become Indian Psychiatric Society. The amount of mental health activities you do is phenomenal. I'm really touched by your involvement, by your exuberance and your commitment to children and across the country, across the Vasudev Kutumbakam. And Archana, honestly, I'm touched by your involvement, by the involvement of your team of IMA Maharashtra, and congratulate you. And for this noble work which you're doing, you're changing lives across the world. And I think punya is a kama hai tumse, and all the best. Thank you. And thank you once again, Archana. Take care. Thank you so much, sir. It's all possible only because of stalwarts like you who are helping us in this mission. And this mission you have been carrying on for a very, very, very long time. And we are just trying to do our part into it. Sir, one hand is raised, I think. Nivej Srikumar. Nivej will answer that. Yeah, please. Nivej, please ask your question. I think that would be the last question to be asked. I'm 3 minutes late for my show, but it's okay. Yes, sir, please. Just last question we'll take and we'll end this session. Yeah. Am I audible? Yes, you are audible. Yes. Thank you, ma'am and sir, for this wonderful session. And my question was that if I still keep the phone in a drawer or anywhere, right, still that addiction, still when you get the phone, one game. So how can we prevent that? So good question, Nivet. Good question. And I like your DP. There's a hand, there's a palm on the DP. That's something very different, huh? Very nice. I would say that if you can manage the break of 1 hour and then you still go back and play a game, it's perfectly all right. You're diminishing the entire timing and you're mitigating your game. So if you keep it for 1 hour inside, and you play a game after that, and you again keep it for 1 hour. And you do it 5 times a day. Honestly, I would say
in 1 month you will be using your games in a very diminished fashion. And sometimes if you can actually stop gaming for a week, that would be a great idea, and that is also good. And sometimes along with that, if you can take small dose of medicine and with your psychologist, he might help you with some mood shifters and other activities, that will be really of great value. Nivedan, I'm really amazed at the courage you young boys have in asking questions openly in a public platform with your name. So this is what you can, if you should go back to that game after 1 hour, it's not no issue. Again, come back. Go come. The number of hours, the phone is in the drawer, locked drawer. हम तुम एक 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 लॉकर में खो जाए, लॉकर में बंद हो जाए, चाबी खो जाए. I think it's beautiful. Thank you for that question. You have the answer. It's the awareness which is absolutely important, and I think you having that awareness and the courage to speak about that in an open forum, that is wonderful. So you will definitely be successful if you try to work on it. So with this, Shetty sir will. Professor Gautam Kauli, sir from. I am not seeing here. So Kauli, a retired professor from a college. Okay. He is a senior psychologist. He said that he could only be there for question answer. But sir, we will send you the YouTube link for the entire seminar. Thank you. Absolutely. Thank you so much, sir. And it has, as usual, it has been an amazing, amazing, amazing session, sir. And you have always been so wonderful, so lucid in your talk. And it's an easy to understand talk, which everybody can just understand it in such a simplified manner. Sir, is the screen visible? Yes, because, yes. Thank you, sir, we present this certificate of gratitude to you for giving your expert guidance to students, parents and teachers through this webinar on addictions in children organized by Mission Pink Health IMA Maharashtra State on Sunday 31st October 2021 under the Teen Talk series, sir. Thank you.